السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر، قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. ہر قسم کی حمد اور ثنا، تعریف و توصیف، عظمت اور بزرگی اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے، جس نے ہم کو پیدا کیا، ہماری ہدایت کے لیے، ہماری رہنمائی کے لیے قرآن مجید نازل کیا. اللہ تعالیٰ نے قرآن کو کتاب ہدایت قرار دیا ہے. قرآن مجید میں سورۃ البقرہ کی تفسیر کا سلسلہ ہمارا چل رہا ہے. سورۃ البقرہ کے آغاز میں اللہ تعالیٰ نے ہدایت اور گمراہی کے چند معیارات بتائے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ابتدا میں ایمان والوں کی علامتیں بیان فرمائی، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کافروں پر گفتگو کی، پھر اس کے بعد منافقین پر گفتگو بھی. تو اللہ رب العالمین نے ایک تھیوری جو ہے وہ سورہ بقرہ کی شروع میں ہدایت اور گمراہی کی دے دی، اور اس کے بعد اللہ رب العالمین مسلسل واقعات بیان فرما رہے ہیں. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کا واقعہ بیان فرمایا، اس کے بعد مسلسل کئی رکوعات پر مشتمل ہے بنی اسرائیل کا واقعہ، بنی اسرائیل کی زندگی کے حالات، ان کی تاریخ، ان کی ہسٹری، ان کے جرائم، اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں کا ذکر جو اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل پر کیے تھے، اس کا ذکر آیا. پھر حضرت آدم علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ذکر کا یہاں سے آغاز ہوا ہے. یعنی پہلے حضرت آدم کا ذکر، پھر بنی اسرائیل کا ذکر، اور اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر. ان کے واقعات، ان کی کہانی، ان کی تاریخ اللہ رب العالمین قرآن مجید میں بیان فرما رہا ہے. یہ جو واقعات بیان کیے جاتے ہیں، ان واقعات کے بیان کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم ان واقعات کے ذریعے سے عبرت حاصل کریں. ہم نے کیونکہ شروع میں اللہ تعالیٰ سے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ ہم کو ہدایت یافتہ لوگوں کے راستے پر چلانا، گمراہوں کے راستے پر مت چلانا، تو اللہ تعالیٰ صرف ہدایت اور گمراہی کیا ہے اس کو تھیوری اللہ تعالیٰ اس کی بیان نہیں کرتا صرف، بلکہ پریکٹیکلی اللہ تعالیٰ مثالیں ہمارے سامنے رکھ دیتا ہے کہ ہدایت یافتہ لوگ ایسے ہوتے ہیں اور گمراہ لوگ ایسے ہوتے ہیں. تو اسی حوالے سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کا ذکر کیا، پھر بنی اسرائیل کا ذکر کیا، اور اس کے بعد اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر بہت ساری آیتوں میں تفصیل سے آپ کو بتایا جا رہا ہے. حضرت آدم، حضرت ابراہیم اور بنی اسرائیل، ان سب کو اللہ تعالیٰ نے آزمایا، ان سب کا اللہ تعالیٰ نے امتحان لیا. حضرت آدم علیہ السلام کا بھی امتحان ہوا. اس امتحان میں وہ ابتداءً تو ناکام ہوئے، لیکن انہوں نے فوراً اپنے گناہ سے رجوع کیا، توبہ کی، اور اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول کر لی. بنی اسرائیل، ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے آزمایا، لیکن وہ ناکام ہوئے اور اپنی سرکشی پر ڈٹے رہے. اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہو رہا ہے، جو آزمائے گئے، اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت ساری چیزوں سے آزمایا، اور ہر آزمائش میں وہ کامیاب ہوئے. اللہ تعالیٰ نے اس لیے حضرت ابراہیم کا ذکر ہی اس طرح سے شروع کیا کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بہت ساری چیزوں سے آزمایا، فَأَتَمَّهُنَّ، لیکن وہ ہر آزمائش میں کامیاب رہے، کامرا رہے، ہر آزمائش کی آگ سے وہ کندن بن کر کے نکلے، اور انہوں نے اپنے آپ کو اس امامت کا اہل ثابت کیا جو امامت اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمائی تھی. تو یہ قرآن مجید جو ہے اس کی ترتیب ہے، اس ترتیب کو بھی ہم کو خاص خیال رکھنا چاہیے. اور پھر یہ کہ ان تینوں واقعات کے بعد پھر آگے امت مسلمہ کا ذکر آئے گا، اور امت مسلمہ کے سامنے یہ تین قسم کی الگ الگ مثالیں رکھ دی گئی ہیں. حضرت آدم کی مثال رکھ دی گئی، جن سے غلطی ہوئی لیکن انہوں نے فوراً توبہ کر لی. بنی اسرائیل، جو اب تک کے اپنی غلطی پر ڈٹے ہوئے. حضرت ابراہیم علیہ السلام، جو اللہ کی طرف سے جو امتحان ان کا ہوا تھا، اس میں وہ کامیاب ہو گئے. اللہ حضرت ابراہیمی کا ذکر تفصیل سے کر رہا ہے، اور حضرت ابراہیم کی شخصیت کتنی اعلیٰ ہے، ان کا مقام کتنا بلند ہے، وہ کتنے عظیم شخص تھے، اس کا ہم نے پچھلے اپنے دروس میں ذکر کیا. اللہ رب العالمین نے ان کو لوگوں کے لیے امام بنا دیا. اللہ تعالیٰ سے حضرت ابراہیم نے جو دعائیں کی، خاص طور پہ ان دعاؤں کا ذکر یہاں پر آ رہا ہے. پچھلی بھی کچھ آیتوں میں ان کی دعاؤں کا ذکر آیا. اللہ تعالیٰ سے انہوں نے دعا کی. اللہ تعالیٰ نے جب کہا انی جاعلک للناس اماما، کہ میں تم کو اپنی ساری انسانیت کا امام بنانے جا رہا ہوں،
तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फौरन जो है वो दुआ की कि अल्लाह ताला मेरी जुर्रियत में भी लोगों को इमाम बना, मेरे आने वाली नस्लों में भी लोगों को इमाम बना। तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं तेरी जुर्रियत में जो जालिम है उनको इमाम नहीं बनाऊंगा। एक सवाल ये पिछले दर्स में नहीं आ सका था, एक सवाल ये पैदा होता है कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब दुआ की कि अल्लाह ताला मेरी नस्ल को इमाम बना, तो क्या हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इतनी बेसिक चीज़ नहीं पता थी कि अल्लाह ताला जालिमों को इमाम नहीं बनाता है? यानी जब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ की कि वो मिन ज़ुर्रियती, अल्लाह ताला मेरी ज़ुर्रियत में भी लोगों को इमाम बना, तो अल्लाह ने फौरन क्या फरमाया, ला यनालु अहदी ज़ालिमीन, जो मेरा अहद है, जो मेरा वादा है इमाम बनाने का, वो जालिमों को नहीं मिलेगा। यानी जालिमों को मैं इमामत के मनसब से सरफराज नहीं करता हूँ। तो ये तो बहुत बेसिक चीज़ है और ये हर किसी को पता है कि अल्लाह ताला दीन की इमामत अहले इल्म को, अहले अदल को अता फरमाता है, अहले ईमान को अता फरमाता है, अहले एहसान को अता फरमाता है। ये इमामत जालिमों को नहीं दी जाती, ये तो बहुत बेसिक चीज़ है। तो क्या हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ये बात नहीं पता थी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको ये रिप्लाई किया कि मेरी इमामत का जो वादा है वो जालिमों को नहीं मिलेगा? बिला शुबा हज़रत इब्राहिम को ये बात तो पता थी कि अल्लाह ताला जालिमों को इमाम नहीं बनाता, पर ये बात उनके इल्म में नहीं थी कि उनकी ज़ुर्रियत में, उनकी नस्ल में भी कुछ लोग जालिम होंगे। ये पता उनको नहीं था कि उनकी नस्ल में भी कुछ लोग जालिम होंगे, इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको बताया कि तेरी ज़ुर्रियत में कुछ लोग जालिम भी होने वाले हैं, तो मैंने जो इमामत का वादा किया है वो बिला शुबा मैं उस वादे को पूरा करूंगा, और तूने जो इमामत के लिए दुआ की है इब्राहिम, तेरी दुआ पूरी की जाएगी, तेरी नस्ल में अल्लाह ताला अंबिया भेजेगा, रसूल भेजेगा, लेकिन ये नबूवत और रिसालत, ये इमामत फिर दीन का मरतबा सिर्फ तेरी नस्ल में नेक लोगों को मिलेगा, जो तेरी नस्ल में, तेरी औलाद में जो जालिम होंगे अल्लाह ताला उनको इस नेमत से, इस ओहदे से, इस मकाम से अल्लाह ताला सरफराज नहीं फरमाएगा। तो फरमाया वही قال इब्राहिम, अब ये हजरत इब्राहिम सलाम फिर दुआ कर रहे हैं, वही قال इब्राहिम رب اجعل هذا بلدا امنا وارزق اهله من الثمرات من امن منهم بالله واليوم الاخر। और याद करिए और याद दिलाइए लोगों को, इज قال इब्राहिम, जब कहा इब्राहिम ने رب اجعل هذا بلدا امنا, अल्लाह ताला इस बना इस शहर को अमन वाला शहर, वरजुक اهله من الثمرات, और इसके अहल को, इसके बाशिंदों को समरात का रिस्क दे, फलों का रिस्क अता फरमा, फलों की रोजी अता फरमा, मन आमन मिनहुम बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, इसके वो बाशिंदे जो ईमान लाए इनमें से अल्लाह पर, वल यौमिल आखिर और आखिरत के दिन पर, वमन कफरा, قال ومن كفر, अल्लाह ताला ने इब्राहिम के इस दुआ के जवाब में अल्लाह ताला ने ये रिस्पॉन्स किया, उनको ये जवाब दिया, قال ومن كفر, अल्लाह ने फरमाया और जो कुफर करेगा, फ़ाउमत्तेहु कलीला, तो हम उसको भी थोड़ी सी मता देंगे, थोड़ा सा फ़ायदा पहुंचाएंगे, थोड़ी सी रोजी देंगे, सुम्मा अस्तग़ुहु इला अज़ाबिन नार, फिर उसको हम आग की तरफ बेबस हो करके, जबर करके, उसको ढकेल करके जहन्नम की आग की तरफ लेकर के जाएंगे, आग के अजाब की तरफ लेकर जाएंगे, वबीसल मसीर, और जहन्नम का अजाब, जहन्नम जो है वो बहुत बुरा ठिकाना है, बीसा बहुत ही बुरा है, अल मसीर जगह, यानी जहन्नम बहुत बुरी जगह है। पहले अल्लाह ताला ने, अल्लाह हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की कि अल्लाह ताला मेरी ज़ुर्रियत को भी इमाम बना, अल्लाह ताला ने उसका जवाब दिया कि तेरी ज़ुर्रियत को इमाम बनाए तो जाएगा, लेकिन उनमें से जो जालिम होंगे वो इमामत से महरूम रहेंगे। अब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने यहाँ एक दुआ और की, रब्बि जाल हादा बलदन आमिना, कि अल्लाह ताला ये जो मक्का शहर है इसको अमन वाला शहर बना दे। यहाँ पर भी देखिए हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ, और उन्होंने वो वसीला लगाया जो आम तौर पे हम दुआओं में वसीला देखते हैं, कि दुआओं के शुरू में अल्लाह ताला की सिफत रुबूबियत को बतौर वसीला इस्तेमाल करके दुआ की जाए, इसलिए दुआओं में अक्सर रब्बना रब्बी इस तरह के अल्फाज आते हैं। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी अल्लाह ताला को उसकी सिफत रुबूबियत का हवाला दे करके, अल्लाह ताला के नाम रब का वसीला लगा करके अल्लाह से दुआ की, क्योंकि रुबूबियत जो है अल्लाह ताला के बहुत सारे नाम है, और अल्लाह का हर नाम अपनी जगह पर बहुत अजीम है, लेकिन अल्लाह ताला का जो नाम अर्रब है ये बहुत सारी अल्लाह ताला की सिफात को जमा कर लेने वाले हैं। रुबूबियत में बहुत सारी चीज़ें एक साथ जमा हो जाती हैं, यानी अल्लाह ताला की कुछ सिफात जो हैं वो, कुछ अल्लाह ताला के नाम वो होते हैं जो इतने वसी उनका माना होता है कि जो दूसरे बहुत सारे नाम हैं वो इस एक नाम के अंदर जमा हो जाते हैं। यानी एक होता है अल्लाह ताला के कोई खास नाम, और एक होता है अल्लाह का आम नाम। बास दलालतें खास होती, जैसे मैंने बताया कि खालिक अल्लाह ताला के नाम की खास दलालत है, फिर खालिक में अल्लाह ताला बारी भी है, अल्लाह ताला बदी भी है, ये चार चीजें जो है वो खालिक में जमा हो जाती हैं।
ऐसे ही रब अल्लाह ताला का ऐसा नाम है जिसमें अल्लाह ताला की बहुत सारी सिफतें जमा हो जाती हैं। रब में अल्लाह ताला के खालिक होने की सिफत भी जमा हो जाती है, मालिक होने की सिफत जमा हो जाती है, अल्लाह मुदब्बिर है, अल्लाह राजिक है, बदी है, अल्लाह ताला बारी है, ऐसी जो बहुत सारे अल्लाह ताला के अफ़ाल जिन सिफतों में बयान हुए हैं वो सारे अफ़ाल लफ्ज़े रब में जमा हो जाते हैं। इसलिए रब जो है वो अल्लाह ताला का बहुत अजीम नाम है। इसीलिए हम देखते हैं कि दुआओं में आमतौर पर अल्लाह ताला को जब अंबिया पुकारते हैं तो वो क्या कहते हैं, रब्बना रब्बी। अल्लाह के नबी सल्लम की दुआओं में भी आप देखेंगे कि इस सिफत रुबूबियत का अल्लाह के नबी सल्लम बहुत ज्यादा वसीला लगाते थे जब दुआ करते थे, अल्लाहुम्मा अंता रब्बी व अना अब्दुक, अल्लाह ताला तू मेरा रब है मैं तेरा बंदा हूँ। और इसी तरह से दुआओं के शुरू में रब्बना रब्बी ये अल्फाज जो अदा किए जाते हैं, तो अल्लाह ताला हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने, हत्ता कि शैतान ने भी जब अल्लाह ताला से दुआ की तो उसने भी अल्लाह ताला को रब कह करके उसकी रुबूबियत का वसीला लगा करके दुआ की, रब्बी अंजिरनी इला यौम युबअसून। उसने कहा ऐ मेरे रब मुझको मोहलत दे दे उस दिन तक के लिए जिस दिन लोगों को उठाया जाएगा कयामत के दिन तक के लिए। तो उसने भी सिफत रुबूबियत ही का हवाला लगा करके दुआ की। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने जो दुआ की, रब्बना ज़लमना अनफुसना, ऐ हमारे रब हमने अपनी नफ्स पर जुल्म किया है। तो हमारा भी ये तरीका होना चाहिए कि जो दुआएं कुरान मजीद में साबित है उसमें तो जाहिर सी बात है कि हम वो दुआएं वैसे ही पढ़ते हैं जैसे कुरान मजीद में मौजूद है, अपनी जबान में भी हम दुआ करें तो अल्लाह ताला को पुकारने के लिए ऐ मेरे रब ऐ हमारे रब, उर्दू में भी जब हम दुआ करें तो ऐ हमारे रब ऐ मेरे रब, अल्लाह ताला की सिफतें रुबूबियत का वसीला लेकर के अल्लाह को सिफतें जो अल्लाह ताला का नाम है रब उससे अल्लाह ताला को पुकार के उससे दुआ करें, ये अंबिया की सुन्नत है। और आप देखते हैं कि अंबिया की जितनी दुआएं हैं उन सब में अक्सर जो है वो रब्बी या रब्बना के अल्फाज आते हैं। बाज़ उलमा ने तो मुस्तकिल किताबें ऐसी लिखी हैं, वो दुआएं जमा की गई हैं कुरान मजीद की जो इस तरह से रब्बी या रब्बना से शुरू होती हैं। इज़ क़ाल इब्राहीम, जब इब्राहिम ने कहा रब्बी जअल हाज़ा बलदन आमिना, ऐ अल्लाह ताला बना दे इस शहर को अमन वाला शहर। आप देखिए ये एक अजीम शख्सियत की पहचान ये भी होती है कि वो अपने लिए नहीं जीता, वो दूसरों के लिए जीता है, उसकी जिंदगी दूसरों के लिए वक्फ होती है। अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को तो बहुत बड़ा मकाम दे दिया, उनको सारे इंसानों का इमाम बना दिया और उनसे वादा कर दिया कि तुम्हारी ज़ुर्रियत में अंबिया अल्लाह रब्बुल आलमीन भेजने वाला है, किताबें नाजिल करने वाला है। लेकिन हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी अपने लिए नहीं है, वो अपनी ऐशो इशरत का नहीं सोच रहे, वो अपने आने वाली नस्लों का सोच रहे हैं और उनके लिए दुआएं कर रहे हैं। ये एक अजीम शख्सियत की पहचान होती है और इसमें हमारे लिए बहुत बड़ा एक नमूना और उस्वा है हज़रत इब्राहिम की जिंदगी में कि इंसान सिर्फ अपनी जिंदगी की मसरूफियात में खुद को मसरूफ ना रखे, सिर्फ अपने बारे में नहीं सोचे कि मेरा क्या होगा, मेरे बच्चे, मेरा घर, मेरी जायदाद, यानी जो मफाद परस्त इंसान होता है उसकी सारी सोच अपनी शख्सियत के गिर्द ही घूमती रहती है, उसको सिर्फ अपनी फिक्र होती है, वो सिर्फ अपने मफादात का सोचता है, उसको सिर्फ अपनी मसलहतों का ख्याल होता है। हज़रत इब्राहिम की शख्सियत ऐसी नहीं थी, वो दूसरों के लिए जीने वाले थे, उनकी जिंदगी का मकसद अपने इर्द गिर्द के लोगों की, हत्ता कि अपने आने वाली नस्लों की इस्लाह करना, उनके लिए खैर जमा करना, हज़रत इब्राहिम इस्लाम की जिंदगी का मकसद था। हमारे यहाँ देखिए इसलिए उम्मत मुस्लिमा की भी खसूसियत यही बताई गई ना कि उम्मत अपने लिए नहीं जीती है। ये अल्लाह ताला ने फरमाया कि कुन तुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, तुम सबसे बेहतरीन उम्मत हो। तुम्हारे बेहतर उम्मत होने की वजह क्या है, उखरिजत लिन्नास, क्योंकि तुमको लोगों के लिए पैदा किया गया। यानी तुम्हारी जिंदगी ऐसी नहीं हो सकती कि तुम बस अपनी जिंदगी ही की फिक्र में लगे रहो कि मेरी मईशत, मेरा कारोबार, मेरे बच्चे, मेरी बीवी और मेरा माल, मेरी जायदाद, और अपने अपनी जात की फिक्र से बाहर तुम्हारी सोच ही ना जाए, सुबह शाम बस तुम अपनी जात की फिक्र में लगे रहो। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अच्छे खासे घराने में पैदा हुए थे, बुत परस्त घराना था, जिंदगी की सारी इशरतें उनकी कदमों में थी, लेकिन उन्होंने तौहीद के लिए हर ऐशो इशरत को कदम की ठोकरों पे रखा और अल्लाह ताला की तौहीद के लिए सारी जो नेमतें थी उनको त्याग दिया। सारे जो उनको ऐशो इशरत और आराम और आसाइश की जितने असबाब उनके पास थे उन सबको छोड़ करके अल्लाह ताला के नाम पर हिजरत की उन्होंने। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी का एक उस्वा है और ये हमारे लिए भी बहुत बड़ा उस्वा है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ऐसी बड़ी शख्सियत नहीं बन गए। अगर वो मफाद परस्त होते, अगर हमारी तरह बस अपनी जिंदगी और अपने अपने मफादात को सोचने वाले होते तो उनके लिए तो सारे मफादात और सारी मसलहतें और सारी ऐश इशरत की चीज़ें उनके कदमों में जमा थी। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम देखिए उनकी फिक्रमंदी का महवर क्या है, उनकी फिक्रमंदी का महवर लोग हैं, उम्मतें हैं, आने वाली नस्लें हैं, मुसलसल उनके लिए दुआ कर रहे हैं। वरना अल्लाह ताला ने उनके लिए तो जो भी उन्होंने दुआएं की, यानी सारी दुआओं में आप देखें
इससे पहले भी दुआ किसके लिए की? अपने आने वाली नस्ल के लिए की। यहाँ भी दुआ किसके लिए कर रहे हैं? आने वाली नस्लों के लिए कर रहे हैं दुआ। अपने लिए मांगने के बजाय अपनी उम्मत और अपनी आने वाली नस्ल के लिए मांग रहे हैं। फरमाए इसकाल इब्राहिम, जब इब्राहिम ने कहा रब जाल हादा बलदन आमिना, ए अल्लाह ताला इस शहर को अमन वाला शहर बना, इसको अमन अमान वाला शहर बना दे। तो हजरत इब्राहिम की सीरत में एक उस्वा ये जो है वो हमको मिलता है कि इंसान को सेल्फिश होकर के जिंदगी नहीं गुजारना चाहिए। एक ईमान वाला बंदा, खासतौर पर जो एक मुहीद बंदा है जिसको अल्लाह ताला ने तौहीद की नेमत से नवाज दिया है, उसका रवैया ऐसा नहीं होना चाहिए कि मुझे तो हिदायत मिल गई, मुझे तो ईमान की दौलत नसीब हो गई, मुझे तो अल्लाह ताला ने तौहीद की नेमत से नवाज दिया, अब मैं इस ईमान को, इस तौहीद की नेमत को अपने घर में ताला बंद करके रख दूं और किसी को इसकी हवा तक नहीं लगने दूं। ईमान वाला बंदा वो हिदायत पाने के बाद सुकून से बैठ नहीं सकता है अपने घर के अंदर कि मुझे तो हिदायत मिल गई, अब मुझे किसी की फिक्र नहीं करनी है। हिदायत अगर सच्ची है तो बंदा इस बात के लिए फिक्रमंद होता है कि मैं इस हिदायत को उन लोगों तक के पहुंचाऊं जो इस हिदायत से महरूम है। ये जो अल्लाह ताला ने दीन की नेमत मुझको दे दी है, अगर इस दीन की नेमत की वाकई वैल्यू मुझको पता है तो ये ईमान जो है वो हमको खामोश घर में नहीं बैठने देगा। ये ईमान हमको उभारेगा इस बात पर कि हम बाहर निकले इस ईमान की दावत को लेकर के और उन लोगों तक ईमान की दावत पहुंचाए जो ईमान की इस दावत से महरूम है। सिर्फ अपने लिए नहीं, अपने आने वाली नस्लों तक के लिए फिक्रमंद हो कि जैसे अल्लाह ने मुझको इस्लाम की नेमत से नवाज दिया है, मेरी आने वाली नस्लें भी ईमान के इस रास्ते पर गामजन रहे। हज़रत इब्राहिम की इस दुआ से, ये दुआ, इससे पहले की दुआ, इसके बाद में जो दुआएं हैं, मुसलसल अपनी जुर्रियत के लिए दुआ कर रहे हैं, मुसलसल अपनी कौम के लिए दुआ कर रहे हैं। इससे समझ में आता है कि अंबिया की शख्सियतों में ये खासियत होती है कि वो सेल्फिश नहीं होते, वो बस अपने फायदे का नहीं सोचते बल्कि वो अपनी कौम, अपने लोग, अपने अफराद, बल्कि अपने आने वाली नस्लों की हिदायत के लिए फिक्रमंद रहते हैं। इसलिए आप देखिए अल्लाह के नबी सल्लम ने भी फरमाया ना कि मेरी मिसाल तुम्हारी मिसाल, ऐसे अल्लाह के नबी सल्लम ने मुशरिकीन से खिताब करते हुए और जो हिदायत के रास्ते पर नहीं थे उनके बारे में गुफ्तगू करते हुए फरमाया कि जैसे कि कोई आग जलाई जाए, किसी आदमी ने आग जलाई है, पतंगे उस आग में कूद रहे, वैसे ही तुम आग में कूद रहे हो अल्लाह के साथ शिर्क करके, कुफ्र करके, मैं तुम्हारी कमर पकड़ पकड़ करके तुमको रोकने की कोशिश कर रहा हूँ, तुम मेरा हाथ छुड़ा करके आग में कूदना चाह रहे हो। हाँ, इसके अलावा अंबिया की जो फिक्रमंदी थी वो अपनी जात के लिए थोड़ी ना थी, अल्लाह ताला ने तो नबी बना दिया, इसका मतलब कि उनके सारे गुनाह माफ, उनके लिए जन्नत तो पहले से फिक्स है। ये जो फिक्रमंदी थी अंबिया की क्यों थी? लोगों के लिए। नबी जो है वो लोगों के लिए फिक्रमंद होता है। हाँ, उनको दुनिया से कोई, दुनिया में कोई मफाद उनका दुनिया के लोगों से वाबस्ता नहीं होता है। इसलिए तो अल्लाह, देखिए अंबिया का मशहूर जो है वो कौल है कि इन अजरिया इल्ला अल्लज़ी फ़तरनी मा अस्अलुकुम अलैही मिन अजर, मैं तुमसे किसी अजर का मुतालबा नहीं कर रहा, मेरा अजर तो देने वाला अल्लाह है, मैं तो तुम्हारे लिए फिक्रमंद हूँ कि तुम हिदायत के रास्ते पर आ जाओ। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ में आप ये देखेंगे कि वो एक सेल्फिश नहीं है, वो अपने मफादात का महज उनको ख्याल नहीं है बल्कि वो दूसरों के लिए दुआएं कर रहे हैं। वो अल्लाह ने जब उनको इजाजत दी इस बात की और मौका दिया कि वो दुआएं करें तो मुसलसल अपने आने वाली नस्लों के लिए, अपनी कौम के लिए दुआएं कर रहे हैं। और उनमें से एक दुआ यह है रब जाल हादा बलदन आमिना, अल्लाह रब्बुल आलमीन इस शहर को अमन वाला शहर बना दे, क्योंकि जिस शहर में वो काबतुल्लाह की तामीर कर रहे हैं अल्लाह ताला के हुक्म से, ये पूरा सहरा का इलाका है। सहरा के इलाके में बहुत बड़ा खौफ इस बात का होता है कि शहरी जो कज़ाक होते हैं, यहाँ पे अमन की सूरत हाल कायम रखना बहुत मुश्किल होता है। खुद अल्लाह के नबी सल्लम के जमाने में बहुत सबसे मुश्किल जो एक चीज अरब के दूसरे कबीलों को दरपेश थी वो थी शहरी डाकू, जिनके हाथों से ना लोगों की जान महफूज थी ना लोगों का माल महफूज था। मुसलसल जो है वो इस तरह के कबीले थे जिनका काम ही डाकाजनी करना था। वो कबीलों, वो काफिलों को लूट करके उनकी मईशत का डिपेंडेंस जो है, उनकी इकॉनमी का डिपेंडेंस लूट मार पर ही था। तो सहरा के इलाके में जहाँ पे इंसान के पास कोई सिक्योरिटी नहीं होती खानदान की, कबीले की, जिस तरह से आदमी अपने घर में अमन अमान से रहता है, जब वो मुसाफिर होता है तो वो तन्हा होता है और तन्हा आदमी के लिए खौफ सबसे मुश्किल चीज होती है। अल्लाह ताला से उन्होंने दुआ की, इसलिए कि सहरा के इलाके में घर में बना रहा हूँ अल्लाह ताला का, फरमाया अल्लाह ताला इस घर को अमन अमान वाला घर बना दे, इस शहर को अमन अमान वाला शहर बना दे। और तो वो उस खास पस मंजर में जब इस दुआ को आप समझेंगे कि सहरा की जो जिंदगी होती है, रेगिस्तान की जो जिंदगी होती है, जो कबाइली लोगों की जिंदगी होती है, उसमें सबसे बड़ा चीज, सबसे बड़ी चीज होती है खौफ। खौफ सबसे बड़ी चीज होती है। तो उस खौफ का जिद है अमन, अमन आमिना, ये इसमें फायल है अमन से, और अमन की जिद क्या होती है? खौफ। तो अल्लाह ताला खौफ से अमन अता फरमा इस शहर के बाशिंदों को, अल्लाह ताला से उन्होंने दुआ की और अमन बहुत बड़ी नेमत है। इसलिए आप देखिए अल्लाह के नबी से इस मामले को समझने के लिए एक चीज हम ये भी समझ सकते हैं कि
अल्लाह के नबी सल्लम ने जब ये बताया साहबा को कि एक जमाना ऐसा आएगा कि फला मकाम से फला मकाम तक एक औरत जो है वो आएगी और वो फला मकाम से फला मकाम तक, और उसको कोई खौफ नहीं होगा, कोई लुट जाने का गम नहीं होगा, उसको डर नहीं होगा कि कोई डाकू जो है वो उस पर हमला करके कब्जा कर लेंगे। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात बताई तो बहुत सारे लोगों ने ताज्जुब किया कि ऐसा कैसे हो सकता है, कोई अकेली औरत, यानी अल्लाह के नबी सल्लम ने बताया कि जब कयामत के करीब इतना अमन हो जाएगा कि फला मकाम से फला मकाम तक नाम मुझे याद नहीं आ रहा है, कि एक लंबा सफर रेगिस्तान में तय करेगी औरत बगैर किसी खौफ के, उसको कोई डर नहीं होगा, तो सहाबे किराम को बड़ा ताज्जुब हुआ कि ऐसा कैसे हो सकता है। क्योंकि अरबों में जंगों के अलावा, अरबों की इकॉनमी क्या थी, या तो जंग लड़ करके, और ज्यादातर लोग जो है वो बहुत कम इलाके अरब में ऐसे इलाके थे जहां पर पैदावार अच्छी होती है, जैसे ताइफ का इलाका है, मदीना का इलाका है, खैबर का इलाका है, यहाँ के लोग काश्तकारी करते थे, खेती बाड़ी करते थे, बहुत सारे कबाइल थे जिनके पास खेती बाड़ी के लिए ऐसी सरसब्ज और शादाब जमीन ही नहीं थी, तो उनका पूरा डिपेंडेंस ये था, या तो जंगों से उनको गनीमत का माल मिलता था या फिर ये कि वो लूट मार करते थे। तो ऐसे इस वो सहरा की उस पस, जो एक सहरा की जिंदगी है उस पस मंजर में जब हम ये दुआ सुनेंगे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, तो हमको दुआ समझ में आएगी कि बे आब हो गया है, एक वादी है, रेगिस्तान है, वहां पे अपने बच्चों को बसाया है उन्होंने, अपनी बीवी को और अपने बच्चों को बसाया है, और फिर अल्लाह से दुआ करने की अल्लाह ताला इस घर को अमन वाला घर बना। तो अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल की, शरअन भी कदरन भी, यानी शरई तौर पर भी अल्लाह ताला ने उस घर को, यानी उस पूरे शहर को अमन वाला शहर बनाया, और हरम, यानी हरम समझते हैं आप जिसका एहतराम बहुत ज्यादा हो, जब हम कहते हैं हरम तो हरम का मतलब क्या होता है, जिसका एहतराम बहुत ज्यादा हो, तो अल्लाह ताला ने शहर मक्का को शहर हराम बना दिया, उसका एहतराम बढ़ा दिया, और ऐसा ऐसा अमन उसके अंदर कायम कर दिया कि अल्लाह के नबी सब ने फरमाया मक्का के अंदर कोई अपनी बेनियाम तलवार लेकर के नहीं घूम सकता है, अगर उसके पास तलवार है तो उसको नियाम में रखना है, खुली तलवार लेकर के नहीं घूम सकता है, इंसानों की जान को भी हराम कर दिया गया, और हत्ता कि जानवरों तक की जान को वहां पे हराम कर दिया गया कि कोई शिकार नहीं कर सकता है, हरम का जो हुदूद है, हरम के हुदूद में शिकार नहीं किया जा सकता, हत्ता कि उसके पेड़ नहीं काटे जा सकते, उसकी घास नहीं उखाड़ी जा सकती, अलग में फरमाया कि ना उसके अंदर शिकार किया जाएगा, ना उसका पेड़ काटा जाएगा, ना उसकी घास उखाड़ी जाएगी। हजरत इब्ने अब्बास ने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लम, अली बिन अब्बास, हजरत इब्ने अब्बास ने कहा कि अल्लाह के नबी सिर्फ एक इसखिर घास जो है वो सुनार लोगों की जरूरत होती थी, तो अल्लाह ने फरमाया उसकी इजाजत दे दीजिए, तो अल्लाह के नबी ने सिर्फ वो इसखिर घास की इजाजत दे दी कि वो एक घास सिर्फ है वो मक्का की उखाड़ी जा सकती, वरना मक्का में घास भी नहीं उखाड़ी जा सकती। तो वो इतना अल्लाह ताला ने उसको हरम वाला शहर बना दिया, हराम शरान जो है उसको हुरमत अता फरमा दी उस शहर को, और ना सिर्फ ये कि उस शहर को हुरमत अता फरमा दी, बल्कि उस शहर में जो आने वाले लोग हैं दूर दराज से सफर करने वाले, उनकी सहूलत के लिए अल्लाह ताला ने 4 महीनों को हराम कर दिया, कि 4 महीनों में जो लोग हरम मक्की का सफर करना चाहेंगे वो रास्ते भी उनके पूरा अमन रहे, यहाँ आने वालों के लिए भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अमन बना दिया। आपको पता है ना कि 4 हुरमत वाले महीने हैं, जिन महीनों में लोग आमतौर पर काबतुल्ला का सफर करते हैं, तो इन महीनों को भी हराम महीना करार दे दिया कि ना सिर्फ ये शहर अमन वाला है, बल्कि शहर को विजिट करने के लिए बाहर से जो हाजी आएंगे, जो उमरा करने वाले आएंगे, उनके रास्तों को भी अमन अमान का रास्ता बना दिया। यानी जो 4 महीने हुरमत वाले कौन से हैं, जिस महीने से हम गुजर रहे हैं, ज़ुल्क़ादा का महीना, फिर ज़ुल्हिज्जा का महीना, उसके बाद मुहर्रम का महीना, 3 महीने लगातार हैं, लगभग फरमाया सलासुन मुतवालिया, 3 लगातार महीने, और बीच में एक महीना रजब का महीना। तो उल्मा ने कहा है इसकी हिकमत बयान करते हुए कि 4 महीने हराम क्यों किए गए, तो उल्मा ने कहा क्योंकि ज़ुल्हिज्जा में हज होता है, इसलिए ज़ुल्हिज्जा का महीना हराम करार दिया गया, ताकि जो हाजी हज कर रहे हैं वो अमन अमान से हज कर लें। ज़ुल्हिज्जा से पहले ज़ुल्क़ादा में हाजी अपने इलाकों से, अपने घरों से, अपने वतन से निकल करके मक्का की तरफ आते हैं, रास्ते में कोई जंग ना हो, इसलिए जो है वो ज़ुल्क़ादा का महीना भी हराम किया गया। फिर मुहर्रम के महीने में हाजी हज करके दोबारा अपने शहरों को, अपने वतन को लौटते हैं, तो लौटते हुए वो अमन अमान की सूरत हाल रहे, इसलिए मुहर्रम का महीना हराम किया गया। तीनों महीने जो हराम किए गए उनकी हुरमत के पीछे हिकमत क्या थी, ताकि इस घर में घर का इरादा करने वाले लोग अपने रास्ते में भी पुरअमन तरीके से रास्ता गुजार के आ सकें। और उल्मा ने कहा रजब का महीना इसलिए हराम किया गया कि अगर बीच महीने में कोई आदमी उमरा की नियत से, जियारत की नियत से आना चाहता है, तो बीच के महीने में रजब का एक महीना हराम किया गया, ताकि वो उमरे की मकसद से आ करके रजब के महीने में उमरा करके वापस अपने घर को लौट सके। तो ना सिर्फ ये कि अल्लाह ताला ने इस शहर को शहर हराम बना दिया, बल्कि इस शहर का कसद करने वाले लोगों के लिए, जो उमरे की नीयत से या हज की नीयत से शहर में आना चाहते हैं, उनके लिए भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अमन अमान की एक शरई हुक्म नाजिल फरमा दिया, और इस शरई हुक्म की पासदारी आम तौर पे अरब के लोग करते थे।
यानी आप देखेंगे अरब के लोग वैसे लूटमार और वहां पर बहुत आम थी, कत्लो गारत गिरी बहुत आम थी, लेकिन काबतुल्ला की और मक्का की हुरमत का इतना लिहाज करते थे कि बाज मुफस्सरीन ने ये लिखा कि हरम के अंदर अगर कोई आदमी अपने बाप के कातिल को भी देख लेता तो उससे तारुज नहीं करता, उसको छेड़ता नहीं, बाप कभी कातिल मिल जाए तो हरम की हुरमत का लिहाज करते हुए, वहां के तकद्दुस और वहां के अजमत का लिहाज करते हुए अपने बाप के कातिल को देख के भी नजरअंदाज कर देता, क्योंकि वो हरम में था, इतना हरम की हुरमत का लिहाज करते थे वो लोग, और हराम महीनों की हुरमत का इतना ज्यादा लिहाज करते थे कि वो जो बड़ी जो कबीले निकलते थे, आपको पता होगा कि वो जब हाजी हज के लिए निकलते थे हदी के साथ, तो हदी के जानवरों का भी एहतराम करते थे, इसलिए हदी के जानवरों का एक खुसूसी स्टेटस होता था अरब के अंदर, उनको खास तौर पे वो जूते और चप्पल के कलादे पहना दिए जाते थे, वो तकलीद कला उसी से बना, कलादा का मतलब होता है हार पहना देना, तो जूते चप्पल के हार पहना दिए जाते थे, लोग पहचान जाते थे कि हदी की जानवर है, तो हदी की जानवर का बहुत एहतराम करते थे। इसी तरह से जो हाजी तवाफ करने के लिए, उमरा करने के लिए, हज करने के लिए निकलते थे, वो हालत एहराम में होते थे, तो हालत एहराम में अगर कोई हाजी हो तो उसके साथ तारुज नहीं बरतते थे, उसके साथ छेड़खानी नहीं करते थे किसी तरह की। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सुलह हुदैबिया के मौके पे निकले तो अमन के साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुदैबिया तक पहुंचना अल्लाह के नबी इसलिए मुमकिन रहा क्योंकि ये बात सबको पता थी कि हाजियों को उनका रास्ता नहीं रोका जाता और हदी की जानवरों का एहतराम किया जाता है। और जो मक्का के मुशरिकीन थे हुदैबिया के मौके पे इसलिए कंफ्यूजन में मुब्तला थे कि अगर हम इनके साथ छेड़खानी करेंगे तो पूरे अरब में हमारी बदनामी होगी कि हमने उमरा करने के मकसद से जो लोग आ रहे थे हमने उनका रास्ता रोक दिया, इसलिए वो नहीं चाहते थे कि मुसलमानों को आने दिया जाए, और इसलिए वो जो है अपना हाथ उन्होंने आखिरत तक के रोकने की कोशिश की। तो बहरहाल हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब दुआ की कि अल्लाह ताला इस शहर को अमन वाला शहर बना दे, तो अल्लाह ने ये दुआ एक तो इस तरह से कबूल फरमाई कि अल्लाह ताला ने इसको हुरमत वाला शहर बना दिया, मक्का को हराम शहर बना दिया। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में फरमाया कि जैसे इब्राहिम ने काबा मक्का को हराम किया था और उसकी हुरमत के लिए दुआ की थी और उनकी दुआ से वो हराम हुआ, वैसे ही मैं मदीना को हराम करता हूँ। हजरत इब्राहिम ने मक्का को हराम किया था, मैं मदीना को हराम करता हूँ। तो ये बात तो वाज़ह है। अब एक जो है ना थोड़ा सा कन्फ्यूजन ये पैदा होता है कि बाज़ हदीसों के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सही बुखारी सही मुस्लिम की रिवायत है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं فَإِنَّ هَذَا بَلَدٌ حَرَّمَ اللَّهُ يَوْمَ خَلْقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ حَرَامٌ بِحُرْمَةِ اللَّهِ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ये जो काबतुल्ला, ये जो मक्का जो है वो हराम है। हाजा बलदुन حرم الله يوم خلق السماوات والأرض, ये शहर जब से अल्लाह ने जमीन और आसमान पैदा किया तब से ही ये हराम है, जब से आसमान और जमीन की तख्लीक अल्लाह ने की है तब से ये शहर अल्लाह ने इसको हराम कर दिया था। हराम उन बिहुरमतिल्लाह इला यौमिल कियामा, और ये अल्लाह ताला की हुरमत की वजह से कयामत तक हराम रहेगा, यानी जब से जमीन और आसमान को बनाया गया तब से मक्का हराम था और कयामत तक के ये हराम ही रहेगा, इसका एहतराम बाकी ही रहेगा। अब इस आयत से तो ये पता चलता है कि ये हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम की दुआ से हराम हुआ, और हदीस से समझ में आ रहा है कि मक्का हमेशा से हराम था, जब से अल्लाह ने जमीन और आसमान को बनाया तब से वो हराम है। तो इन दोनों में क्या कंफ्यूजन है, इन दोनों का इन एक बजाहिर जो है इन दोनों बातों में एक तारुज महसूस हो रहा है, उसका जवाब बहुत सारे उलमा ने दिया है। एक जवाब ये है जो हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह ने यहाँ पे जिक्र किया है, वो फरमाते हैं वला मुआरिजता बैन हाजा व बैन कौलिही अल आती फिल जिहाद मिन हदीस अनस अन्ना इब्राहिम हर्रमा मक्का, कि इस हदीस में तो ये पता चलता है कि अल्लाह ताला ने आसमान और जमीन की तखलीक के साथ ही मक्का को शहर हराम करा दे दिया था, और आगे हदीस आ रही है इन्ना इब्राहिम हर्रमा मक्का, कि हजरत इब्राहिम ने मक्का को हराम किया, तो कह रहे हैं कि इन दोनों के दरमियान कोई तारुज नहीं है, कोई कॉन्ट्रोडिक्शन नहीं है। लिअन्नल माना, क्योंकि हदीस का माना यह है इन्ना इब्राहिम हर्रमा मक्का बिअम्रिल्लाह तआला ला बि इज्तिहादिही, कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मक्का को हराम किया अल्लाह के हुक्म से, ना कि अपने इज्तिहाद से। वो अन्नल्लाह कज़ा यौम खलक समावाती वलर्ज अन्न इब्राहिम सयुहर्रिमु मक्का, और कहते हैं कि इस हदीस का मतलब ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब जमीन व आसमान को पैदा किया था तभी यह फैसला कर दिया था कि इब्राहिम मक्का को हराम करेंगे। अविल माना, यह हदीस का माना यह है अन्न इब्राहिम अव्वलो मन दहरा, और इन अन्न इब्राहिम अव्वल मन दहरा तहरीमुहा बैनन नास वकानत कबला ज़ालिक इंदल्लाहि हरामन, कि इस हदीस का ये मतलब है इन्ना इब्राहिम हर्रमा मक्का, इस हदीस का मतलब ये है कि हजरत इब्राहिम
पहले इंसान थे, अव्वल पहले इंसान थे जिन्होंने लोगों के दरमियान मक्का की हुरमत का इजहार किया, जिन्होंने लोगों को बताया कि मक्का हराम है। हज़रत इब्राहिम पहले इंसान थे। वकानत क़ब्ल ज़ालिक, और इससे पहले यानी हज़रत इब्राहिम की इस दुआ से पहले, इंदल्लाहि हरामुन, ये अल्लाह ताला के यहाँ हराम था, ये अल्लाह ताला के यहाँ पहले से हराम था, लोगों को इसका इल्म नहीं था। हज़रत इब्राहिम ने सबसे पहले इसको हराम होने का, एक बड़ी अच्छी बात जो है वो जो है इमाम तबरी ने कही है कि कानत मक्का हरामन फलम यतअब्बदिल्लाहुल खल्क, कि मक्का जो है वो शुरू से ही हराम था, अल्लाह ताला ने उसको हराम तो किया था लेकिन मखलूक जो है वो उसकी हुरमत से वाकिफ नहीं थी, तो मखलूक ने कभी उसकी हुरमत के जरिए से अल्लाह ताला की इबादत नहीं की थी जब तक हज़रत इब्राहिम ने उसको हराम डिक्लेयर नहीं कर दिया। यानी ये पहले से हराम था लेकिन मखलूक को उसकी हुरमत का और उसके एहतराम का पता कब चला, जब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ की, और उसके बाद से मखलूक ने जब इसका एहतराम शुरू किया और इसकी हुरमत के तकाजों को पूरा करना शुरू किया, तो मखलूक ने इसके हराम होने के जरिए से इबादत हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के इस दुआ के बाद की। यानी एक बात ये समझें कि जब अल्लाह ताला ने काबतुल्लाह को हराम किया है तो काबतुल्लाह के एहतराम और उसकी हुरमत का लिहाज करना ये अल्लाह ताला की इबादत है, कि आप मक्का में जाकर के वो बहुत सारे काम नहीं करते हैं जो मक्का से बाहर कर सकते हैं आप। मक्का में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हराम हो जाती हैं जो मक्का के बाहर हराम नहीं होती, और ये आपका उन चीजों से बचना जो खास मक्का में हराम है ये अल्लाह ताला की इबादत है। तो इमाम तबरी फरमाते हैं कि मक्का हराम तो था लेकिन हजरत इब्राहिम से पहले किसी ने उसकी हुरमत के जरिए से अल्लाह की इबादत नहीं की थी, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की इस दुआ के बाद लोगों ने उसकी हुरमत के जरिए से उसका एहतराम करके अल्लाह ताला की इबादत फरमाई। तो सही बात यही है कि काबतुल्ला मक्का जो है वो पहले से एक हराम शहर था, जब से अल्लाह ताला ने जमीन और आसमान को बनाया तब से वो हराम था, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ के जरिए से उस हुरमत की तजदीद हुई और उसके बाद लोगों ने वो एहतराम मक्का को दिया और उस एहतराम के जरिए से अल्लाह ताला की इबादत फरमाई। तो एक तो अल्लाह ताला ने शरान भी इसको हराम किया, यानी शरान जो है इस शहर को अमन वाला शहर बना दिया और इसमें वो कवानीन नाफिज कर दिए जो इसके बाहर नहीं नाफिज थे, ताकि ये शहर अमन अमान वाला रहे। दूसरा यह है कि अल्लाह ताला ने कदरन भी, ये लफ्ज बार बार आता है इसलिए मैं आपको बताऊं कि शरई चीज एक अलग होती है, कौनी चीज अलग होती है। शरई तौर पे तो अल्लाह ने इस शहर को हराम किया है, कौनी तौर पे भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मक्का वालों को बिलउमून बहुत अमन अमान अता फरमाया, अल्लाह ताला ने बहुत अमन अमान मक्का वालों को अता फरमाया। खासतौर पर सूरह कुरैश जब आप पढ़ेंगे तो आपको ये महसूस होगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अहले मक्का को जो बहुत सारी नेमतों से नवाजा, उनमें से एक नेमत ये थी कि मक्का वाले जितना पुरअमन तरीके से रहते थे वो अमन अमान मक्का के अलावा अरब में किसी भी कौम को और कबीले को नहीं हासिल था। हर कबीला जो है वो इस बात से डरा रहता था कि उस पर कभी भी हमला हो सकता है, लेकिन मक्का वालों को इस बात का अमन अमान हासिल था कि वो हरम के अंदर रहते हैं और उन पर बाहर से कोई हमलावर नहीं हो सकता। इसी का जिक्र अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह अनकबूत में फरमाया, अवलम यरू अन्ना जअलना हरमन आमिनन युतखत्तफु नासु मिन हौलिहिम, कि क्या ये मुशरिकीन मक्का नहीं देखते, अन्ना जअलना हरमन आमिना, कि हमने ये इनके शहर को मक्का के शहर को हरम बना दिया है और अमन अमान की जगह बना दी है। और सूरत हाल ये है, युतखत्तफु नासु मिन हौलिहिम, कि उनके इर्द गिर्द के जो दूसरे कबाइल हैं जो हरम में नहीं रह रहे, हरम के बाहर रहने वाले लोग हैं, उनको उचक लिया जाता है, उनके इर्द गिर्द के लोगों को उचक लिया जाता है जो उनके मिन हौलिहिम उनके इर्द गिर्द से। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसको हरम वाला शहर बना दिया और हरम का मकसद, यानी अल्लाह ताला ने शरई तौर पे भी इसको हराम कर दिया और अल्लाह ताला ने वैसे भी अमली तौर पे कौनी तौर पे मक्का के लोगों को बहुत अमन अमान अता फरमा दिया। इसे सूरह कुरैश में अल्लाह ने खास तौर पे फरमाया, इलाफ कुरैश, कुरैश के मामून होने की वजह से, इलाफिहिम रिहलत अश्शिताई वस्सैफ, कि वो ठंडी और गर्मी इनके सफर से मानूस हैं, यानी अल्लाह ताला ने उनको अमन दे दिया, मक्का के अंदर भी रहते हैं तो अमन अमान से रहते हैं क्योंकि वो हरम की हदूद में है तो बाहर से कोई उन पर हमला नहीं कर सकता, और क्योंकि वो काबतुल्लाह की मुतवल्ली थे तो एक सियासी अजमत भी उनको हासिल थी, लोग उनको बहुत ताजीम और अजमत की निगाह से देखते थे। कुरैश का कबीला अरब के सारे कबीलों में सबसे आला और सबसे अफजल कबीला था, इसलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मुझको अल्लाह ताला ने सारे कबीलों में सबसे आला कबीले और उस कबीले के सबसे आला खानदान में पैदा फरमाया।
तो कुरैश के कबीलों को बहुत ताजीम की निगाह से देखा जाता था। ना सिर्फ ये कि वो मक्का के अंदर रह करके बहुत अमन व अमान की सूरत हाल में थे, बल्कि अगर उनको अगर कोई सफर भी करना होता तो ठंडी के जमाने में वो हबशा का सफर करते थे और गर्मी के जमाने में वो शाम का सफर करते थे कुरैश वालों का, क्योंकि मक्का के अंदर कोई खेती बाड़ी तो होती नहीं थी, तो कुरैश वालों का सारा जो डिपेंडेंस था वो तिजारत पर था। उनकी इकॉनमी जो है वो उसका पूरा बेस जो है वो उनके उस सफर पे था जो वो बाहर ममालिक में करते थे। मक्का अरब का सामान बाहर ले जा करके बेचते और बाहर का सामान अरब में ला करके बेचते थे। तो अब उस जमाने में बहुत बड़ा मसला ये था कि जो तिजारती काफिले होते थे वो रास्ते में लूट लिए जाते थे, पर कुरैश का काफिला जो है जो तिजारत का काफिला होता वो बहुत सेफ रहता, क्योंकि हर कबीले को ये पता था कि हमको हज करने के लिए मक्का जाना है, काबा में जाकर के तवाफ करना है। अगर हम रास्ते में कुरैश वालों को छेड़खानी करेंगे उनके साथ तो हम तवाफ करने के लिए हम मक्का नहीं जा सकते, हम हज करने के लिए उमरा करने के लिए तवाफ करने के लिए मक्का नहीं जा सकते। लिहाजा ना सिर्फ ये कि मक्का के जो तिजारती काफिले होते थे कुरैश वालों के उनको कोई छेड़खानी भी नहीं की जाती थी, बल्कि जिस इलाके से वो गुजरते थे उस इलाके के कबीले के लोग अपनी जिम्मेदारी समझते थे कि अमन अमान के साथ इनको अगली मंजिल तक पहुंचा दिया जाए। कुरैश वालों को ये प्रिविलेज हासिल था जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने सूरह कुरैश में किया। इसलिए मैं अक्सर ही कहता हूं कि अगर आपने अल्लाह के नबी की सीरत नहीं पढ़ी है, अल्लाह के नबी के जमाने की तारीख नहीं पढ़ी है, तो कुरान की आयतों का सही मफहूम आपके समझ में नहीं आएगा कि आखिर कुरैश वालों पर कौन सी इतनी बड़ी नेमत थी जिसका जिक्र अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो एक ऐसा सहराई तहजीब जो थी उसमें तिजारती काफिले महफूज नहीं रहते थे, लूट मार का डर हमेशा लगा रहता था, लेकिन अल्लाह ताला ने कुरैश वालों के लिए आसानी की थी कि जब वो रिहाइश इख्तियार करते थे तो मक्का के अंदर रहते थे, तो मक्का तो खुद हराम है, बाहर से कोई उस पर हमला नहीं कर सकता है, और अगर उनको सफर करना होता तो उनके रास्ते भी अल्लाह ने पुरअमन बना दिए थे, कोई कबीला उनको उन पर हमला नहीं कर सकता था, उनकी इज्जत और उनकी ताजीम की जाती थी, रिस्पेक्ट भी उनका बहुत था, क्योंकि ये काबतुल्लाह के मुतवल्ली थे, हर कबीले का बुत जो है वो काबा के अंदर रखा हुआ था, तो उनको ये पता था कि हमको काबा जाना है, हमारे बुतों को जो मस्कन है काबा उसके मुतवल्ली कुरैश के लोग हैं, तो कुरैश वालों को मजहबी एतबार से भी एक जो से एक ब्राह्मण लोगों का एक आला जो है एहतराम हासिल होता है जैसे हिंदू तहजीब में, तो वैसे कुरैश वालों को भी मजहबी एतबार से भी एक क्यादत हासिल थी और सियासी एतबार से भी वो कायद थे पूरे अरब के लोगों के, तो उनका बड़ा एहतराम था लोगों के दिल में, अल्लाह ताला ने उनके लिए ये अमन अता फरमा दिया था। तो जब अल्लाह ताला से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ की कि अल्लाह ताला इस शहर को अमन वाला शहर बना दे, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शरअन तो उसको हराम कर ही दिया कि शरई एतबार से वो हराम है और जो उसकी हुरमत को पामाल करेगा उसको अल्लाह रब्बुल आलमीन गुनाह देगा, लेकिन अमली तौर पे भी प्रैक्टिकली भी ये हुआ कि वहां के लोगों को अमन हासिल हो गया, हर तरह का अमन, हर तरह के खौफ से वो आजाद हो गए, हरम में रहते हुए उनको ना बाहर के किसी कबीले का डर है कि वो हमलावर होंगे, ना सफर करते हुए किसी तरह का खौफ है कि कोई लुटेरा जो है वो उनके काफिलों को लूट लेगा। तो ये हजरत इब्राहिम की दुआ थी जिसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कबूल फरमा दिया, रब्बी जाल हाजा बलदन आमीना, अल्लाह ताला इस शहर को अमन वाला शहर बना, तो अल्लाह ताला ने उस शहर को अमन वाला शहर बना दिया। वर्ज़ुक अहलहू मिनस समराती मन आमना मिनहुम बिल्लाही वल यौमिल आखिर, और फरमाया इसके रहने वालों को इसके अहल जो है उनको अल्लाह रब्बुल आलमीन फलों के रिस्क से माला माल फरमा, उनको रिस्क अता फरमा फलों का, वर्ज़ुक और रिस्क दे अहलहू उसके रिहाइश उसके बाशिंदों को, मिनस समरात फलों का, मन आमना मिनहुम कौन से बाशिंदों को, वो उन बाशिंदों को जो इनमें ईमान लाए हैं, बिल्लाही अल्लाह पर, वल यौमिल आखिर और आखिरत के दिन पर। अच्छा एक बात देखिए, अल्लाह इज़्ज़त इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इससे पहले क्या दुआ की थी कि अल्लाह ताला मेरी ज़ुर्रियत में लोगों को इमाम बना दे, तो अल्लाह ताला ने फरमाया था नहीं मैं इमाम सिर्फ उनको बनाऊंगा जो अहले ईमान वाले हैं, जालिमों को मैं काफिरों को और जालिमों को इमाम नहीं बनाने वाला। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब ये बात जान ली फौरन अपनी दुआ को क्या किया, मॉडिफाई कर दिया। अब वो जो दुआ मांग रहे हैं अमन के लिए और वो जो दुआ मांग रहे हैं रिस्क के लिए, कह रहे हैं ये रिस्क किनको अता फरमा, ईमान वालों को अता फरमा। देखिए ये हजरत इब्राहिम इस्लाम का एटीट्यूड है कि जैसे ही अल्लाह ने कहा नहीं जालिमों को मैं इमामत नहीं देने वाला, तो अब उन्होंने दुनिया के लिए भी दुआ मांगी तो जालिमों के लिए नहीं मांगी, जालिमों को अलग कर दिया, सिर्फ ईमान वालों के लिए दुआ मांगी। ये हजरत इब्राहिम की इताअत का जज्बा है, ये तस्लीम है, ये जो सरेंडर कर देना अल्लाह के हुक्म के आगे, जो सबमिशन है, ये हजरत इब्राहिम इस्लाम की शख्सियत का सबसे खूबसूरत पहलू है कि वहां अल्लाह ताला ने एक बता दिया था कि मैं जालिमों को अपनी इमामत फिद्दीन के नेमत नहीं देने वाला, अब उन्होंने जो दुआ की उससे खुद ही जालिमों को अलग कर दिया और अपनी दुआ सिर्फ ईमान वालों के लिए मांगी और फरमाया कि अल्लाह ताला जो उनमें मेरे
आने वाले लोगों में, इस शहर के लोगों में जो अल्लाह और आखिरत पर ईमान लाएंगे, अल्लाह ताला उनको फलों का रिस्क अता फरमा दे। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये दुआ की, पहले अमन की दुआ की। सबसे बड़ा खौफ इस बात का था कि सहरा में जो है वो अगर खौफ रहेगा तो ये काबतुल्ला की जो तवाफ करने आएंगे और जो हज करने आएंगे मक्का, वो हज कैसे करेंगे, तो पहले अमन के लिए दुआ की। अमन के बाद जो है वो यानी सियासी तौर पे बंदा अमन और अमान में आ भी जाए तो उसके लिए सबसे बड़ा मसला रिस्क का मसला है, खास तौर पे सहरा में। मक्का जिस शहर जिस इलाके में आबाद है, मैंने पहले ही बताया कि वहां पर बहुत ज्यादा इस बात का इंतजाम नहीं था कि कोई जो है रिस्क की फराहमी कहाँ से होगी। तो अल्लाह ने दुआ की वर्ज़ुक अहलहु मिन अस-समरात, अल्लाह रब्बुल आलमीन हर तरह का रिस्क, अच्छा रिस्क जो है वो खाने से बड़ी चीज है, रिस्क में बहुत सारी चीजें आती हैं। तो उन्होंने अल्लाह ताला से लिए के लिए रिस्क की दुआ की। अच्छा इससे भी पता चला कि अमन जो है वो ज्यादा जरूरी है, एक तो माशी और इकॉनमी की बेहतरी से ज्यादा अहम है पीस। पहले अमन कायम होना जरूरी है, उसके बाद मईशत की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। और ये हमारी दुनिया के लिए भी यानी हमारे अपने मुल्क के लिए भी हम ये देखते हैं कि हमारे यहाँ पर जो एक तबका है वो मुल्क की माशी हालत को लेकर के तो बहुत फिक्रमंद होता है, लेकिन मुल्क में अमन व अमान की जो खराब सूरत हाल है उस पर वो तशवीश का इजहार नहीं करता। किसी भी मुल्क में जो इकॉनमी होती है उससे ज्यादा अहम जो है वो लॉ एंड ऑर्डर को दिया जाना चाहिए, यानी लॉ एंड ऑर्डर की दुरुस्तगी, अमन व अमान की सूरत हाल को बहाल करना, ये मईशत को बहाल करने से ज्यादा अहम काम है। ये हमको हज़रत इब्राहिम की दुआ से पता चला कि उन्होंने पहले अमन व अमान के लिए दुआ की और उसके बाद रिस्क के लिए दुआ की। तो इसका मतलब जो एक अमन व अमान है, पीस जो है वो इकॉनमी से ज्यादा अहमियत रखती है किसी शहर के लिए। अब इस वक्त हालत गलत, हमारा मुल्क तो जो है वो दोनों सतह पर बहुत नाकामी की सूरत हाल से गुजर रहा है, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि हज़रत इब्राहिम इस्लाम की इस दुआ के जरिए से हम ये समझें कि शहरों में अमन व अमान रहना ये ज्यादा अहम है बनिस्बत इकॉनमी के मजबूत होने के। तो उन्होंने पहले अमन व अमान के लिए दुआ की और ये दोनों बहुत बड़ी नेमत है। इसलिए हदीस, एक हदीस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मन असबहा आमिनन फी सिरबिही इंदहु कूतु यौमिही, जो आदमी इस हालत में सुबह करे कि वो अपने घर में अमन व अमान के साथ है। अल्लाह ने पहले अमन की बात कही कि अगर घर में अमन व अमान के साथ है, इंदहु कूतु यौमिही मुआफन फी जसदिही, और उसके जिस्म में कोई बीमारी नहीं है, इंदहु कूतु यौमिही, यानी बीमारी से और सियासी मसाइल से वो अमन में है और उसके पास एक दिन का खाना है। तो फरमाया कि वो ऐसे ही है, खाना महीदत लहु दुनिया, कि गोया की दुनिया की सारी नेमतें उसके पास जमा हो गई है। तो वहां भी अल्लाह के नबी ने पहले अमन का जिक्र किया, फिर उसके बाद जो है वो मईशत का जिक्र किया, इकॉनमी का जिक्र किया। तो अमन और इकॉनमी, लॉ एंड ऑर्डर और इकॉनमी, इन दोनों का किसी शहर के लिए प्रायोरिटी जो है वो अमन को होनी चाहिए और उसके बाद इकॉनमी को होनी चाहिए। अब क्योंकि सहरा में थे तो पहला डर तो खौफ था, खौफ का एक प्रॉब्लम था, तो उसके लिए अमन की दुआ की। और सहरा में दूसरा मसला ये कि यहाँ पे जो लोग आएंगे हज करने के लिए, उमरा करने के लिए, जो यहाँ के बाशिंदे यहाँ पर आबाद होंगे, उनके रिस्क का इंतजाम कैसे होगा। तो उन्होंने दुआ की वर्ज़ुक अहलहु मिन अस-समरात, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन यहाँ के जो लोग होंगे उनको अल्लाह ताला अपनी नेमतों से नवाज, रिस्क अता फरमा, फलों का, जो ईमान लाए हैं आखिरत पर, अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर। हज़रत इब्राहिम ने दुआ की और हज़रत इब्राहिम की ये दुआ भी कबूल हुई। तब से लेकर के अब तक की सूरत हाल यही है कि आपको कोई मौसम का जो फल है वो मक्का में आपको मिल जाएगा। अल्लाह ने रिस्क की भरमार फरमा दी है मक्का वालों के लिए, खास यही अल्लाह ताला ने इंतजामी ऐसा किया कि उस जमाने से लेकर के जब हाजी हज करने के लिए मक्का आते तो अपने अपने इलाकों से अपने इलाके के सामान लेकर के, अपने इलाके के फल लेकर के, मुख्तलिफ किस्म के खाने लेकर के मक्का में आते थे। और मक्का जो है वो सिर्फ एक इबादत की जगह नहीं थी बल्कि एक बहुत बड़ा तिजारती हब बन गया था। आपको ये बात पता होगी कि तीन जो बड़े बड़े बाजार मक्का के अंदर लगते थे, मक्का के इर्द गिर्द लगते थे, वो पूरे अरब के बड़े बड़े बाजार होते थे। और पूरे अरब से जो मुख्तलिफ कबीले हज करने के लिए आते थे वो ना सिर्फ एक ही हज करते थे बल्कि एक बहुत बड़ी तिजारती मंडी बन गई थी मक्का। और ये मक्का जाहिर सी बात है क्योंकि वो तिजारती मंडी और वो बाजार मक्का में लगते थे तो मक्का के लोगों की उसकी वजह से इकॉनमी बहुत मजबूत हो गई थी। वो यमन से और हबशा से सामान ला करके ये जो हाजी होते थे, जो हज करने के लिए आते थे, उनको बेचते थे और उनसे सामान खरीदते थे। तो इसीलिए मक्का के लोग माली एतबार से सबसे ताकतवर लोग थे पूरे अरब के, यानी तिजारत की जो प्रिविलेज उनको हासिल था वो क्योंकि अरब में किसी और कबीले को हासिल नहीं था, इसीलिए मक्का के लोग माली एतबार से, सियासी एतबार से सबसे ज्यादा पावरफुल लोग थे पूरे अरब के। तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ की इन लोगों के लिए कि अल्लाह ताला इनको रिज़्क अता फरमा और अमन अता फरमा। अल्लाह ने अमन भी
बहुत जबरदस्त किस्म का उनके लिए कायम कर दिया, और रिस्क का भी इंतजाम अल्लाह ताला ने ऐसा कर दिया कि माशी एतबार से, सियासी एतबार से कुरैश के लोग पूरे अरब के सबसे ताकतवर लोग थे, क्योंकि तिजारत करते थे, बाजार जो बड़े बड़े होते थे उनकी मंडियों पर इनका कब्जा था, और क्योंकि ये अरब के कायद माने जाते थे इसलिए जो उस जमाने की सुपर पावर ताकतें थी हबशा में, रूम में, ईरान में, उन बादशाहों के दरबार तक इनकी पहुंच थी, क्योंकि ये कायद माने जाते थे पूरे अरब के और डिप्लोमेसी में इनका मकाम सबसे बुलंद था। तो जो कुरैश के लोग थे वो उनका, उनकी पहुंच जो है वो रूम का जो कैसर था उस तक के, और ईरान का जो बादशाह था किसरा उस तक के, और हबशा मुल्क का जो बादशाह था नज्जाशी उनके दरबारों तक इनकी पहुंच थी। तो सियासी एतबार से भी कुरैश के लोग बहुत मजबूत थे, माशी एतबार से भी बहुत मजबूत थे। इसलिए कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसका भी जिक्र बार बार अल्लाह के नबी सल्लम को किया है कि अल्लाह के नबी ला यगुर्रन्नका तकल्लुबहुम फिल बिलाद, कि अल्लाह के नबी सल्लम जो ये शहर शहर घूमते हैं, कभी ईरान जा रहे हैं, कभी शाम जा रहे हैं, कभी हबशा जा रहे हैं, ये शहरों में इनका घूमना और डिप्लोमेसी में जो इनको बहुत बड़ा मकाम हासिल है, इससे आप धोखे में ना पड़े। मताउन कलील, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने नबी को तसल्ली दी कि ये थोड़े दिन का सामान है। अल्लाह ताला दुनिया में काफिर को भी थोड़ा दिन का सामान, दुनिया की नेमतें अता फरमा देता है, इससे आपको धोखे में नहीं पड़ना चाहिए कि कहीं अल्लाह ताला के अजीज और अल्लाह ताला के करीब तो नहीं है, ये अल्लाह की नेमतें नहीं है बल्कि अल्लाह ताला की तरफ से दी गई मोहलत है। खुलासा यह है कि अल्लाह ताला, हजरत इब्राहिम ने इनके अमन के लिए दुआ मांगी तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ये दुआ भी कबूल हुई और अल्लाह ताला ने शहर को शहर हराम बना दिया, और वैसे कौनी तौर पे, कदरी तौर पे भी अल्लाह ताला ने अमन अमान कायम कर दिया, और इनकी माशी कुव्वत के लिए भी दुआ मांगी तो अल्लाह ताला ने इनकी इकॉनमी को भी मजबूत किया, और वो ऐसा शहर जहां पर वहां मकामी सतह पर इकॉनमी को मजबूत करने के कोई असबाब मौजूद नहीं थे, खेती बाड़ी नहीं हो सकती थी, अल्लाह ताला ने ऐसी बरकत अता फरमाई तब से लेकर के अब तक। मैं तो नहीं गया हूँ मक्का, लेकिन बहुत सारे लोग जिन्होंने सफर किया है उम्रे का, हज का, वो ये बताते हैं कि आज भी सूरत हाल ये है कि मक्का में आपको हर सीजन का फल, आपको हर मौसम में आपको मिल जाएगा, हर तरह का फल आपको मक्का के अंदर मिल जाता है, और इकॉनमी जाहिर सी बात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बड़ी बरकतें उनके माल में और उनकी इकॉनमी में अता फरमाई है। ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ का नतीजा हुआ। तो फरमाया कि अल्लाह ताला ने क्योंकि उस दुआ में कहा था कि जालिमों को अल्लाह रब्बुल आलमीन इमामत नहीं देगा, तो दुनिया के लिए भी उन्होंने ये दुआ की कि अल्लाह ताला सिर्फ ईमान वालों को रिज़्क़ अता फरमा, जो अल्लाह पर और आखिरत पर ईमान रखने वाले। अल्लाह ने फरमाया वमन कफरा, लेकिन जो शख्स कुफ्र करेगा, यानी ईमान वालों को तो अल्लाह रिज़्क़ देगा ही, लेकिन अल्लाह वमन कफरा, कुफ्र करने वालों को भी अल्लाह रिज़्क़ देगा। वो उमत्तिउहु क़लीला, उसको हम थोड़े दिन का सामान देंगे, थोड़े दिन का फायदा हम उनको भी देंगे जो कुफ्र करने वाले। जाहिर सी बात है दीन की जो नेमत थी वो तो काफिरों को नहीं मिलेगी, उसके बारे में अल्लाह ने फरमाया ला यनालु अहदी ज़ालिमीन, मेरा वादा जालिमों के लिए नहीं है, लेकिन जो दुनिया की नेमत है अल्लाह ताला ने फरमाया वमन कफरा, जो कुफर करेगा तो उम्मतियु कलीला, दुनिया का माल हम उसको भी देंगे, कलीलन थोड़ा सा। थोड़ा सा का मतलब क्या होता है, ये मतलब नहीं है कि अल्लाह ताला काफिरों को दुनिया का माल थोड़ा सा देगा, काफिरों को कितना भी दे दिया जाए दुनिया बहरहाल थोड़ी है, ये मकसद नहीं है कि काफिर जो है उनको अल्लाह ताला दुनिया का माल कम देगा, उम्मतियु कलीला का ये मतलब नहीं है। उम्मतियु कलीला का मतलब यह है कि जितना भी माल दे दिया जाए दुनिया का माल आखिरत की नेमत के मुकाबले में दुनिया का फायदा कम ही है, चाहे आदमी हजारों साल जिंदा रहे दुनिया की हर नेमत से लुत्फंदोज हो जाए आखिरत के मुकाबले में वो बहुत कम है। इसलिए भी फरमाया कि आखिरत के मुकाबले में दुनिया की मिसाल ऐसे ही है जैसे आदमी अपनी उंगली दरिया में डुबा करके निकाल ले, इतनी हैसियत है। तो पूरी दुनिया अल्लाह ताला चाहे तो इनको सोने चांदी के इनको पत्थर दे दे जिनसे ये अपना घर बनाए, फिर भी ये थोड़ा ही है। तो वमन उफा उम्मत के हूँ कलीला का ये मतलब नहीं कि अल्लाह दुनिया का माल कम देगा, अल्लाह इनको दुनिया में दे देगा जो भी देना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए हदीस में फरमाया कि अल्लाह ताला दुनिया उनको भी देता है जिनसे अल्लाह मोहब्बत करता है, दुनिया उनको भी देता है जिनसे अल्लाह रब्बुल आलमीन मोहब्बत नहीं करता। दुनिया सबको देता है, अल्लाह ईमान वालों को भी देता है, काफिरों को भी देता है, फरमाबरदारों को भी दुनिया दी जाती है, फासिकों को भी दुनिया दी जाती है। इसलिए दुनिया की नेमत अगर किसी के पास जमा हो गई है तो आदमी को धोखा ही नहीं आना चाहिए कि फला आदमी को अल्लाह दुनिया से नवाज रहा है तो इसका मतलब वो अल्लाह का महबूब या अल्लाह का चहेता है। दुनिया की नेमतें ये अल्लाह ताला की रजा को का इंडिकेशन नहीं होती है, ये अल्लाह की रजा का मजहर नहीं होती कि अल्लाह ने दुनिया में किसी को माल ज्यादा दे दिया, ताकत ज्यादा दे दी, टेक्नोलॉजी में उसका हाथ बहुत जो है वो मजबूत है, फौजें उसके पास ज्यादा है और दुनिया की मईशत को ये लोग कंट्रोल कर रहे हैं, तो आप सोचें कि अल्लाह के महबूब लोग है। नहीं, दुनिया की नेमतें मिल जाना अल्लाह की मोहब्बत की अलामत नहीं है। अल्लाह के नबी ने फरमाया दुनिया तो अल्लाह ताला
उनको भी देता है जिनसे अल्लाह मोहब्बत करता है, उनको भी देता है जिनको अल्लाह नापसंद करता है, लेकिन ईमान की दौलत अल्लाह ताला उन्हीं लोगों को देता है जिनसे अल्लाह मोहब्बत करता है। ईमान हर किसी को नहीं दिया जाता, दीन हर किसी को नहीं दिया जाता, दुनिया अल्लाह रब्बुल आलमीन बहुत सारे लोगों को देता है जिनको अल्लाह ताला पसंद भी नहीं फरमाता। तो वो क्योंकि वहां पर जो दुआ अल्लाह हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मांगी थी वो दीन की दुआ थी, तो दीन अल्लाह ताला सिर्फ उन लोगों को देता है जिनसे अल्लाह मोहब्बत करता है। यहां जो दुआ मांगी वो दुनिया के लिए मांगी, तो अल्लाह ने फरमाया दुनिया तो अल्लाह ताला काफिरों को भी देगा लेकिन वो बहुत थोड़ी होगी, क्योंकि दुनिया में कितना भी मिल जाए आखिरत के मुकाबले में वो थोड़ा ही है। सुम्मा अस्तरुहु इला अज़ाबिन नारी व बिसल मसीर, फिर हम उसको बेबस करके जहन्नम में डाल देंगे। अस्तरु इस्तरार का मतलब होता है जबरदस्ती करना, हाँ इस्तरा मजबूर करना है, इसीलिए इस्तरार जो है वो मजबूरी को कहते हैं, इस्तरारी कैफियत मजबूरी की हालत को, फिर हम उसको मजबूर करके जहन्नम में डाल देंगे। यानी ऐसा तो नहीं होगा किसी भी काफिर के साथ में कि उसको कहा जाएगा जाओ जहन्नम में और वो खुशी से चला जाएगा, कोई भी खुशी से जहन्नम में नहीं जाएगा। जिसको भी जहन्नम में दाखिल किया जाएगा मजबूर करके दाखिल किया जाएगा, घसीट करके जहन्नम ले जाया जाएगा। जहन्नम कोई ऐसी जगह नहीं है कि काफिर ये सोचेगा चलो मेरी किस्मत में जहन्नम जाने का फैसला हो गया अब मैं चलता हूँ जहन्नम, ऐसा नहीं होगा। हाँ अल्लाह ताला ने फरमाया कि उसको बेड़ियों में जकड़ करके घसीट करके जहन्नम में ढकेल दिया जाएगा, कोई इज्जत के साथ उसको तशरीफ ले जाने के लिए नहीं कहा जाएगा। इसलिए अस्तरहू यानी मजबूर करना, यानी उसको मजबूर करके जहन्नम की आग में डाल दिया जाएगा, वो बिसल मसीर, और जहन्नम बहुत बुरा ठिकाना है। तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की एक दुआ और थी, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी कि अल्लाह ताला इस शहर को अमन वाला बना दे, अल्लाह ने वो दुआ कदरीबी तौर पे कबूल की, शरी तौर पे भी कबूल फरमाई, और अल्लाह ताला ने उनसे उन्होंने अल्लाह से दुआ मांगी कि अल्लाह ताला इस मुल्क के इस शहर के बाशिंदों को अल्लाह ताला फलों का रिस्क अता फरमा, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी रिस्क में भी कुशादगी अता फरमा दी। व इज यरफ इब्राहिम अल कवाइद मिन अल बैत व इस्माइल रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, और याद करिए और याद दिलाइए लोगों को, रिकॉल करिए, वही जियर फॉर इब्राहिम उल कवाइद, जब इब्राहिम ने काबा की बुनियादों को उठाया, जब इब्राहिम काबा की बुनियादों को उठाते जाते मिन अलबैती यानी काबतुल्ला, अलबैत से काबतुल्ला मुराद है, अलिफ लाम यहाँ पर मैंने बताया था अहद जहनी के लिए आया है, कि जब इब्राहिम ने काबतुल्ला की बुनियादों को उठाया, वह इस्माइल और इस्माइल ने भी, यहाँ साथ में हज़रत इब्राहिम हज़रत इस्माइल का जिक्र नहीं किया कि हज़रत इब्राहिम और हज़रत इस्माइल दोनों ने उठाया, क्योंकि असलन काबतुल्ला को तामील करने वाले हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम थे, उसकी बुनियादों को उठाने वाले हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम थे, हज़रत इस्माइल उनके मदद करते थे। जैसे कि सही बुखारी की एक रिवायत में आता है कि हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम से अल्लाह हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह ताला ने मुझे इस घर को बनाने का हुक्म दिया है, तो क्या तुम मेरी मदद करोगे? तो हज़रत इब्राहिम हज़रत इस्माइल सलाम ने कहा मैं बिल्कुल मदद करूँगा। और उसके बाद हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम घर बनाने लगे, वो एक उस वक्त जब काबतुल्ला जो है उसकी निशानात ख़त्म हो चुके थे, सिर्फ एक ऊंचा टीला बाकी रह गया था, तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उसकी बुनियादों को उठाना शुरू किया, तो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम पत्थर ला करके हज़रत इब्राहिम को देते जाते, और हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम वो पत्थर रख करके उसकी दीवारें बनाते जाते, यहाँ तक कि एक पत्थर ला करके दिया, जब वो दीवारें ऊंची हो गई तो एक पत्थर ला करके दिया जिस पे खड़े होकर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने काबतुल्ला की तामीर की, और उसी पत्थर को जो है मकाम इब्राहिम कहा गया है। तो क्योंकि घर बनाने वाले हजरत असलन जो है वो उस घर उसकी बुनियादों को ऊंचा करने वाले हज़रत इब्राहिम है, इसलिए सिर्फ हज़रत इब्राहिम का जिक्र पहले फरमाया। वो इज़ यरफ़ इब्राहिम अल कवाइद मिन अल बैत, कि जब इब्राहिम ने बुलंद किया, इब्राहिम बुलंद करते थे अल कवाइद यानी फाउंडेशन को, अल कवाइद का मतलब होता है फाउंडेशन, है ना, इसीलिए हम कायदा बोलते हैं, कायदा की जमा कवायद है, उसूल फिक्र वगैरह हम पढ़ते हैं या तजवीद पढ़ते हैं उसमें कायदा पढ़ते हैं ना, क्योंकि वो कायदा बुनियाद होती है, फिर उस बुनियाद पर बहुत सारी चीज़ें आप समझ के चले जाते हैं, तो अल कायदा ही से अल कवाइद बना है, कवाइद का मतलब होता है बुनियादें। मिनल बैत यानी काबतुल्ला, तो जब हज़रत इब्राहिम इस्लाम बुलंद कर रहे थे काबतुल्ला की बुनियादें, आप ये याद रखें कि यहाँ पर यरफाओ कहा कि हज़रत इब्राहिम ने बुलंद किया, इससे एक बात ये पता चलती है कि हज़रत इब्राहिम ने बुनियाद रखी नहीं थी, बुनियाद पहले से मौजूद थी काबतुल्ला की, और काबतुल्ला का वजूद हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से पहले से था, हज़रत इब्राहिम ने काबतुल्ला को नए सिरे से तामीर किया है, और इब्तिदा हज़रत इब्राहिम ने नहीं की थी, इसलिए उलमा में से बाज़ उलमा तो ये कहते हैं कि हज़रत इब्राहिम ने काबतुल्ला की तामीर की, उनसे पहले काबतुल्ला सिरे से मौजूद ही नहीं था, दूसरे उलमा कहते हैं कि फरिश्तों ने तामीर की थी, कुछ उलमा कहते हैं कि काबतुल्ला की तामीर हज़रत आदम ने की थी, और सही बात यही है कि काबतुल्ला हज़रत इब्राहिम से पहले भी मौजूद था, लेकिन ज़माने के हादसात की वजह से उसके निशानात मिट गए थे, और क्योंकि वहां कोई आबादी नहीं रह गई थी तो उसकी कोई देखभाल करने वाला नहीं था, लिहाजा उसकी दीवारें
ढह गई थी और काबतुल्ला के नाम पर महज एक टीला मौजूद था, एक ऊंची जगह पर एक टीला मौजूद था, उसके नामो निशान खत्म हो गए थे। हजरत इब्राहिम से पहले वो मौजूद रहा था क्योंकि अंबिया का किबला रहा है काबा, लेकिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वक्त में उसके निशानात खत्म हो गए थे। हजरत इब्राहिम ने उसकी बुनियाद नहीं रखी, बुनियादें पहले से मौजूद थी, उसकी बुनियाद को बुलंद किया हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने। इसलिए अभी इंशाल्लाह आगे और तफसील इसकी आ रही है। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम काबा की बुनियादों को बुलंद कर रहे थे, वह इस्माइल और इस्माइल भी। तो अल्लाह ने ये, मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि यरफ़ इब्राहिम व इस्माइल एक साथ नहीं लाए, क्योंकि असल काबा की बुनियादों को बुलंद करने वाले हजरत इब्राहिम थे, हजरत इस्माइल सिर्फ उनका सपोर्ट कर रहे थे, उनकी मदद कर रहे थे, और दोनों बुलंद करते जाते और दुआ पढ़ते जाते, रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, अल्लाह ताला हमारी इस अमल को कबूल फरमाना, इन्नका अंतस समीउल अलीम, बेशक तू सुनने वाला और इल्म रखने वाला है। तो एक सवाल ये पैदा होता है, अच्छा एक अलकवाइद मिनल बैत के बारे में भी एक बात मैं आपको बता दूं कि ये जो बुनियादें थी जिन पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने काबतुल्लाह को बुलंद किया था, ये बुनियादें और आज जो काबतुल्लाह मौजूद है उससे मुख्तलिफ है। जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने काबा जिन बुनियादों पर बुलंद किया था उसमें वो हतीम का जो इलाका आप देखते हैं ना, जो इतना बड़ा काबतुल्लाह में जो घिरा हुआ है गोल सा, ये हतीम का इलाका भी काबतुल्लाह में शामिल था। हजरत इब्राहिम ने जब काबतुल्लाह बनाया था तो वो हतीम का इलाका उसके अंदर शामिल था, उन बुनियादों को जो बुलंद किया उसमें वो हतीम भी शामिल था। बाद में जब मक्का के लोगों ने काबतुल्लाह बनाया तो हतीम का इतना हिस्सा छोड़ दिया। इसलिए हदीस के अंदर आता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हजरत आयशा वो फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अलम तरा अन्न कौमका लम्मा बनुल काबता इक्तसरू अन कवाइद इब्राहिम, हजरत आयशा से अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम्हारी कौम ने जब काबतुल्लाह को बनाया तो जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बुनियादें थी उसको छोटा कर दिया, उसको छोड़ दिया, पूरा हजरत इब्राहिम के बुनियादों पर काबा को नहीं बनाया बल्कि जो इतना हिस्सा था जो हतीम का हिस्सा है गोल हिस्सा जो आप काबतुल्लाह के गिर्द में देखते हैं उसको छोड़ दिया। फकुल तो आयशा फरमाती है या रसूल अल्लाह, मैंने कहा अल्लाह के रसूल, अल्लाह तरुद्दुहा अला कवाइद इब्राहिम, कि अल्लाह के नबी आप जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बुनियादी थी उन पर दोबारा काबा को क्यों नहीं लौटा देते, यानी दोबारा काबतुल्लाह को तोड़ करके उन बुनियादों पर क्यों नहीं बनाते जो बुनियादें हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने डाली थी जिनको बुलंद किया था। काला तो अल्लाह ने फरमाया, लौला हिदसान कौमी का बिलकुफरी रफअल्तु, अगर तुम्हारी कौम ने नया नया कुफर छोड़ करके इस्लाम कबूल ना किया होता, ये करीब में मुसलमान ना हुए होते, लफअल्तु तो मैं ऐसा जरूर करता, मैं काबतुल्लाह को उसकी असली हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो कवायद थे बुनियादें थी उन बुनियादों पर तामील करता, लेकिन क्योंकि तुम्हारी कौम ने नया नया इस्लाम कबूल किया है अभी मैं फौरन अगर काबतुल्लाह को तोड़ करके बनाना शुरू कर दूं तो तुम्हारी कौम के लोग कहेंगे देखो इन्होंने आते साथ काबतुल्लाह को ढा दिया, तो मैं इस डर से जो है उस काम को छोड़ रहा हूं, वरना मैं काबतुल्लाह को उस बुनियाद पर तामीर करता जो बुनियादें किसकी थी, जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बुनियादें थी। तो ये बात भी याद रहनी चाहिए कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब काबतुल्लाह की बुनियादें बुलंद की थी तो वो हतीम का जो इलाका छूटा हुआ है वो इलाका भी काबतुल्लाह के अंदर शामिल था। अब एक सवाल ये पैदा होता है, ये जो मैंने इससे पहले कहा कि काबा की सबसे पहले तामीर किसने की, हाँ क्या हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम काबा की सबसे पहली तामीर करने वाली शख्सियत है या हजरत इब्राहिम से पहले भी काबतुल्लाह का वजूद था। इसमें उल्मा के तीन अकवाल हैं, बाज़ उल्मा ये कहते हैं कि फरिश्तों ने काबा को बनाया है, यानी एक कौल ये है हजरत अबू जाफिर अल बाकिर की तरफ ये कौल मंसूब है, दूसरा कौल ये है कि इसको हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने बनाया, हजरत अता और मशहूर ताबई हैं सईद इब्न मुसय्यिब, इसी तरह इमाम इब्न जौसी इब्न हजर, इन सब लोगों का कौल ये कि काबतुल्लाह की तामीर सबसे पहले हजरत आदम ने की। इमाम शंकीती अमीन शंकीती जो बहुत बड़े मुफस्सिर हैं मुहद्दिस हैं और शेख इब्न उसैमीन के उस्ताज में शामिल हैं, उनकी बहुत मशहूर तफसीर है इमाम शंकीती की, उनके भी यही कौल है कि सबसे पहले काबा को हजरत इब्राहिम ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने बनाया था, और तीसरा कौल यह है कि काबतुल्लाह को सबसे पहले हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बनाया, इमाम तैमिया इब्न कय्यिम इब्न कसीर की यही राय है, शेख इब्न उसैमीन ने इसको तरजीह दी। तो तीन कौल है, कुछ लोग कहते हैं कि हजरत फरिश्तों ने बनाया काबतुल्लाह को सबसे पहले, दूसरे लोग कहते हैं कि सबसे पहले काबा को बनाने वाले हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम है, और तीसरा कौल ये कि सबसे दूसरा कौल ये कि हजरत आदम ने काबतुल्लाह की तामीर सबसे पहले की, और तीसरा कौल ये कि हजरत इब्राहिम ने सबसे पहले काबतुल्लाह को बनाया। इन तीनों अकवाल में राजे कौल ये है कि काबा की सबसे पहले तामीर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने की, और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से पहले भी काबतुल्लाह मौजूद था, लेकिन उसकी वो जैसा कि मैंने बताया कि हादसात की वजह से और
उस इलाके के गैर आबाद हो जाने की वजह से, आबादी के वहां से खत्म हो जाने की वजह से कोई काबा का देखभाल करने वाला रह नहीं गया था, और सैलाब वगैरह मुसलसल आते थे तो काबा की दीवारें जो है वो मिट गई थी, सिर्फ एक टेला बाकी रह गया था और उसकी बुनियादें बाकी रह गई थी। तो उसको बुनियाद रखने वाले हजरत आदम है और उस बुनियाद को बुलंद करने वाले बाद में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम है। इसकी दलील क्या है? सूरह आले इमरान की आयत है जो सबसे मशहूर दलील है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्ना अव्वल बैतिन वुज़िअ लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कत मुबारकं वहुदल लिलआलमीन। अल्लाह ने फरमाया, सबसे पहला घर जो लोगों अल्लाह ताला की इबादत के लिए बनाया गया, वुज़िअ लिन्नास लोगों के लिए बनाया गया यानी अल्लाह ताला की इबादत के लिए बनाया गया, लल्लज़ी बिबक्कत वो जो मक्का में है यानी काबा, ये सबसे पहला घर है जो अल्लाह ताला की इबादत के लिए बनाया गया है, वो बरकत वाला और हिदायत वाला घर है। तो यहाँ पे काबतुल्लाह को जमीन पर अल्लाह ताला की इबादत के लिए बनाया जाने वाला सबसे पहला घर करार दिया गया है। अब जाहिर सी बात है अल्लाह ताला की इबादत हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से शुरू नहीं हुई, हजरत इब्राहिम से पहले भी अल्लाह ताला की इबादत होती थी और पहले भी अल्लाह ताला की इबादत के लिए घर बनाया गया था। तो हम ये नहीं कह सकते हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बनाया और उसके बाद से ही ये पहला घर बना, बल्कि हजरत इब्राहिम से पहले भी अल्लाह ताला की इबादत करने वाले लोग खासतौर पर अंबिया मौजूद थे, तो उन्होंने ये घर जो है हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने बनाया था, क्योंकि हजरत आदम से ही अल्लाह ताला की इबादत बंदे जमीन पर करते हुए आ रहे हैं। इसी तरह से एक जो दलील इस बात की कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने काबतुल्लाह को बनाया नहीं बल्कि उनसे पहले वो मौजूद था, एक दलील ये भी है कि अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम हजरत इस्माइल को बनाने का हुक्म नहीं दिया कि तुम मेरे लिए घर बनाओ, बल्कि अल्लाह ने उसको साफ करने का हुक्म दिया, जो इससे पहले सूरह बकरा की हमने आयत पढ़ी कि हमने इब्राहिम को और इस्माइल को हुक्म दिया अंतहीरा बैतिया लित्ताइफीन, कि मेरे घर को साफ करो तवाफ करने वालों के लिए, इतिकाफ करने वालों के लिए और रुकू सजदा करने वालों के लिए। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि मेरे लिए घर बनाओ बल्कि ये कहा कि मेरा घर साफ कर दो, इसका मतलब घर पहले से मौजूद था, उसको पाक करने और उसको साफ करने का हुक्म हजरत इब्राहिम और हजरत इस्माइल को दिया गया था। और इससे भी बात पता चलती है कि यहाँ पर आयत के अंदर भी अल्लाह ताला ने ये नहीं फरमाया कि हजरत इब्राहिम ने बुनियादें रखी, यानी वजा और रफा ये दो अलग अलग चीजें। वजा के बारे में अल्लाह ने फरमाया कि ये तो घर बनाया जा चुका था, सबसे पहले ही काबतुल्लाह बना दिया गया था, अलबत्ता हजरत इब्राहिम ने क्या किया, इसकी बुनियादों को बुलंद किया। ये नहीं अल्लाह ने फरमाया कि यज़ाओ इब्राहिम उल कवाइद, कि इब्राहिम ने इस घर की बुनियादों को रखा, ये नहीं फरमाया अल्लाह ने। अल्लाह ने फरमाया इसकी बुनियादों को बुलंद किया, यानी उसकी बुनियादें पहले से मौजूद थी, अलबत्ता उसकी फाउंडेशन पर जो दीवारें होनी चाहिए थी वो दीवारें टूट चुकी थी, क्योंकि मुसलसल मक्का के अंदर सैलाब आता था और उस सैलाब के आने की वजह से किनारे की जो चीजें थी वो बह करके चली जाती थी, दीवारें बह करके चली गई थी, उसके नामो निशान खत्म हो गए थे, लेकिन जो एक बुनियाद थी वो बुनियाद बाकी बची हुई थी। हजरत इब्राहिम ने क्या किया, उस बुनियाद पर नए सिरे से फिर उस घर की तामीर फरमाई। तो इस आयत से भी ये पता चलता है कि हजरत इब्राहिम ने रफ़े कवायद का काम किया है, वज़े कवायद का काम नहीं किया, उन्होंने बुनियादों को बुलंद किया, बुनियादों को रखा नहीं। एक बहुत बड़ी दलील इस बात की कि हजरत इब्राहिम से पहले काबतुल्ला पाया जाता था, सूरह इब्राहिम की आयत है जिसमें उन्होंने दुआ की थी, रब्बना इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन ग़ैर ज़ी ज़रइन इंदा बैतिकल मुहर्रम, जब अल्लाह ताला ने कहा था कि अपने बच्चे को और अपनी बीवी को उस सहरा में छोड़ करके जाओ, तो वो छोड़ करके गए और थोड़ी दूर जाने के बाद अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह ताला इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती, कि मैं अपने घर वालों को छोड़ करके जा रहा हूँ, बेवादीन ऐसी वादी में, ग़ैर ज़ी ज़रइन जो बे आबो गया है, यानी उसके अंदर कोई काश्तकारी नहीं हो सकती, कोई उसके अंदर पौधा नहीं पाया जाता, इन द बैतिकल मुहर्रम तेरे हराम घर के पास, तेरे बैतिकल मुहर्रम तेरे बैते हराम के पास। इससे भी ये पता चला कि ये घर जो अल्लाह ताला ने काबतुल्लाह जो बैतुल हराम कहा जाता है, ये पहले से मौजूद था, जब हजरत इब्राहिम छोड़ करके जा रहे थे हजरत हाजर को और हजरत इस्माइल को, उस वक्त ये घर मौजूद था, इसके नामो निशान बाकी थे, अलबत्ता जो है वो उसकी दीवारें टूट चुकी थी। इसी तरह सूरह हज में अल्लाह ने फरमाया, वही बवान अली इब्राहिम मकान अलबैत, कि हमने काबतुल्लाह का यानी मकान अलबैत काबतुल्लाह की जो जगह थी उसको पहचान करवा दिया हजरत इब्राहिम को, हजरत इब्राहिम को बता दिया कि ये वो घर है काबतुल्लाह, यानी बवाना का मतलब होता है हय्यान लहू व अरफना इय्याहू, कि हमने पहचान करवा दी हजरत इब्राहिम को कि तुम्हारा वो अल्लाह का घर कहाँ पर है, और वहीं पर फिर हजरत इब्राहिम इस्लाम को हुक्म दिया गया कि अपनी बीवी और बच्चों को छोड़ करके जाइए। तो इससे भी ये पता चला कि हजरत इब्राहिम जब हजरत हाजर को छोड़ने गए थे तभी उनको ये बात पता थी कि यहाँ पर अल्लाह ताला का घर मौजूद है जो कि मुहर्रम है, हराम है। इसी तरह हजरत एक दलील उलमा ने यह भी दी है कि हजरत इब्राहिम से पहले भी अंबिया थे जो नमाजें पढ़ते थे, और नमाज पढ़ने वालों के लिए जरूरी है कि वो किसी चीज को अपना किबला बनाए, तो जाहिर सी बात है किबला काबतुल्लाह ही को बनाएंगे, क्योंकि सबसे पहला घर
जो अल्लाह ताला की इबादत के लिए बनाया गया था वो काबतुल्ला ही है, तो काबतुल्ला ही को उन्होंने क़िबला बनाया होगा। इसको भी बतौर दलील उल्मा ने इस बात के पेश किया कि हज़रत इब्राहिम से पहले काबतुल्ला मौजूद था। इसी तरह से सही बुखारी की एक रिवायत है, उसमें भी ये पता चलता है कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब हज़रत हाजर को छोड़ा था मक्का में, उस वक्त काबतुल्ला मौजूद था। वो लंबी हदीस है कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम छोड़ करके गए हज़रत हाजर को, और उन्होंने बार बार पूछा अल्लाहुल्लज़ी अमरका बिहादा, कि अल्लाह ने आपको इसका हुक्म दिया है? उन्होंने कहा हाँ, अल्लाह ने मुझको हुक्म दिया कि मैं तुमको इस सहरा में छोड़ करके जाऊं। कालत, तो हजरत हाजर ने फरमाया इदल्ला युज़य्यि होना, तो अल्लाह हमको जाया नहीं होने देगा। फिर उसके बाद वो लौट गई, हजरत इब्राहिम इस्लाम आगे चलते रहे, यहाँ तक कि एक ऊंचे मकाम पर जब पहुंचे और देखा कि कोई उनको देख नहीं रहा है, इस तक बला बिवजही अलबैता, तो उन्होंने अपना चेहरा बैतुल्लाह की तरफ किया। इससे भी ये पता चलता है कि जब हजरत हाजर को छोड़ करके गए थे बैतुल्लाह, उस वक्त उसके निशानात मौजूद थे, तो उन्होंने अपना चेहरा बैतुल्लाह की तरफ किया। सुम्मा दआ बिहाउला इल कलिमात व रफा यदैही, तो उन्होंने ये दुआएं की हाथ उठा करके, रब्बी इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन गैरी ज़ी ज़रअइन इंद बैतिकल मुहर्रम। आगे दुआ इंशाअल्लाह तआला आएगी कि अल्लाह ताला मैं अपनी अपने घर वालों को छोड़ करके जा रहा हूँ एक ऐसी वादी में जो बगैर खेती के है, उसके अंदर कोई एक पौधा तक नहीं पाया जाता, इन दबई तिकल मुहर्रम, तेरे हराम घर के पास। तो इससे इस हदीस से भी ये पता चला कि हज़रत इब्राहिम से पहले ही बैतुल्ला मौजूद था। इसी तरह फरिश्तों ने जब हज़रत हाजर अली सलाम की दुआ पर जमजम निकल गया और फरिश्ते वहां पर आए, तो फरिश्तों ने हज़रत हाजर को तसल्ली देते हुए कहा था फ़इन्नहा हुना बैतुल्ला, कि ए हाजर ला तखाफु ज़िया, तुम इस बात का खौफ मत करो कि तुम ज़ाय हो जाओगे, फ़इन्नहा हुना बैतुल्ला, यहाँ पर अल्लाह का एक घर है, यबनी हादल गुलाम व अबू हो, इस घर को दोबारा तामीर करेंगे ये लड़का और इसका बाप। तो इससे पता चला कि हज़रत हाजर को भी फरिश्तों ने बताया था कि यहाँ पर अल्लाह का घर मौजूद है। लिहाजा, और ये जाहिर सी बात है, ये जो रफ़ कवायद वाला वाकया पेश आया था काबतुल्ला के बुनियादों को बुलंद करने का, ये तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम का जो ज़बह का वाकया हो गया था उसके बाद ये पेश आया था। ये वाकया, ये हज़रत इब्राहिम सलाम की बिल्कुल आखिरी ज़िंदगी का वाकया है। हज़रत इस्माईल सलाम बड़े हो चुके थे, पत्थर उठाने लायक हो गए थे, और हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी जो आजमाइश थी उसमें कामयाब हो गए थे, उसके बाद अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था कि तुमको काबतुल्लाह की तामीर करनी है। तो ये काबतुल्लाह की इस तामीर से पहले ही हज़रत हाजर को फरिश्तों ने बता दिया था कि यहाँ पर अल्लाह ताला का घर मौजूद है। तो बहुत सारी ऐसी दलीलें हैं जिनकी बुनियाद पर हमको ये समझ में आता है कि काबतुल्लाह को एक तजदीदी उसकी तामीर हज़रत इब्राहिम ने की, लेकिन काबतुल्लाह हज़रत इब्राहिम से पहले भी पाया जाता था। बहरहाल अल्लाह ताला ने फरमाया वईजरफ इब्राहिम अल-क़वाइद मिन अल-बैत, जब अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहिम को हुक्म दिया, हज़रत इब्राहिम के हुक्म से अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहिम ने बैतुल्लाह की बुनियादों को बुलंद किया और इस्माइल ने भी, तो दोनों हदीस के अंदर आता है कि दोनों वो बनाते जाते अल्लाह ताला का घर, उसकी दीवारों को बुलंद करते जाते और दुआ करते रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, अल्लाह ताला हमारे इस अमल को कबूल फरमा, बेशक तू सुनने वाला और जानने वाला है। समी में सुनने का भी माना आता है और समी में कबूल करने का माना भी आता है। तो हज़रत इब्राहिम ने अल्लाह के हुक्म से अल्लाह का घर बनाया और अल्लाह ताला से दुआ की कि अल्लाह ताला हमारे इस अमल को कबूल फरमा ले, तो सुनने वाला और जानने वाला है। बाद सलफ के बारे में आता है कि वो जब इस मकाम पर पहुंचते तो बेतहाशा रोते थे। क्यों रोते थे? वो ये सोच करके रोते थे कि हज़रत इब्राहिम इतना बड़ा नेकी का काम कर रहे हैं, यानी अल्लाह का घर बना रहे हैं, और किसके हुक्म से बना रहे हैं? अल्लाह ही के हुक्म से बना रहे हैं। तो सलफ कहा करते थे कि अल्लाह का खलील अल्लाह के हुक्म से अल्लाह का घर बना रहे हैं, फिर भी इस बात से डरा हुआ है कि पता नहीं मेरा अमल अल्लाह की बारगाह में कबूल होगा कि नहीं होगा, तो अल्लाह ताला से दुआ कर रहे हैं रब्बना तकब्बल मिन्ना, ऐ अल्लाह ताला हमारे इस अमल को कबूल फरमा ले, इन्नका अंतस समीउल अलीम, बेशक तू सुनने वाला और तू जानने वाला है। इससे क्या पता चला कि बंदे को इबादत करके बेफिक्र नहीं हो जाना चाहिए कि मैंने इबादत कर ली अब मुझे कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं, मेरी इबादत अल्लाह की बारगाह में कबूल हो गई। इबादत करने के बाद उसकी कबूलियत के लिए भी ईमान वाला बंदा फिक्रमंद रहता है कि पता नहीं मेरी इबादत अल्लाह की बारगाह में कबूल होगी कि नहीं कबूल होगी। हजरत इब्राहिम जैसा शख्स जो अल्लाह का खलील है और वो भी अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह ने कहा था कि मेरे घर की दीवारें तुमको बुलंद करनी है, अल्लाह के हुक्म से अल्लाह का खलील अल्लाह ही का घर बना रहे, फिर भी उसको डर है कि पता नहीं मेरी इबादत कबूल होगी कि नहीं, और अल्लाह से दुआ कर रहे हैं रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, कि अल्लाह मेरे इस अमल को कबूल फरमा लेना। इसलिए उलमा ने कहा है कि इबादत करने के बाद
उसकी कबूलियत के लिए फिक्रमंद रहना ये ईमान की अलामत है। अहले ईमान इबादत करने के बाद इस बात से डरे हुए रहते हैं कि पता नहीं मेरा ये अमल अल्लाह की बारगाह में कबूल भी होगा कि नहीं कबूल होगा। इसलिए अल्लाह ताला ने ईमान वालों की अलामत ये बताई, वल्लदीना यूतूना मा अतौ वकुलूबुहुम वजिला, कि जो अल्लाह के रास्ते में जो देना होता है देते हैं, इसके बावजूद उनका दिल डरा हुआ रहता है। नेक बंदे जो अल्लाह के होते हैं ना, गुनहगार में, ईमान वाले में और फासिक में फर्क यही होता है। फासिक बहुत गुनाह करता है फिर भी उसको डर नहीं होता, फासिक गुनाह पे गुनाह करता जाता है उसको लगता है कि मरते ही मैं जन्नत में जाऊंगा, और ईमान वाला बंदा नेकियां करके भी अल्लाह से डरता है, वो नेकी के काम करके भी डरा हुआ रहता है कि मैंने कर तो दिया है, पता नहीं अल्लाह ताला कबूल फरमाएगा कि नहीं फरमाता है। उसको उम्मीद भी होती है कि अल्लाह ताला कबूल फरमाएगा, लेकिन डर भी लगा हुआ रहता है कि हो सकता है कबूल ना हो, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जिनकी इबादत अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होंगी। दुनिया में उनको ये लग रहा होगा हमने बहुत बड़ी बड़ी इबादत की, भाई कुरान पढ़ने वालों के बारे में आता है कि कयामत के दिन ऐसे लोगों को सबसे पहले उठाया जाएगा जो कुरान पढ़ने पढ़ाने वाले होंगे, और अल्लाह ताला फरमाएगा ये तुम्हारा पढ़ना पढ़ाना सिर्फ दिखावे के लिए था ताकि लोग तुमको आलिम और कारी समझे, तो जिस मकसद से तुमने किया था तुम्हारा मकसद पूरा हो गया, उनको जहन्नम में डाल दिया जाएगा, उनकी वो नेकी कबूल ही नहीं होगी। कबूल होने का मतलब क्या है कि आपके इस अमल से अल्लाह खुश हो जाए। अल्लाह कब खुश होता है? जब दिल के अंदर इखलास होता है, और इखलास एक ऐसी चीज है कि बंदा डरा हुआ रहता है कि कहीं मेरे इखलास में रियाकारी का कोई अंसुर तो नहीं आ गया। मैंने काम अल्लाह ताला के लिए शुरू किया था, नमाज मैंने अल्लाह ताला के लिए पढ़नी शुरू की थी, लेकिन कहीं ऐसा तो नहीं किसी को दिखाने के लिए मैंने 2 मिनट आगे बढ़ा दी, 5 मिनट लंबी नमाज पढ़ ली, तो इखलास में कहीं थोड़ी सी भी रियाकारी शामिल हो जाएगी तो अमल जाया हो जाएगा। ईमान वाला बंदा डरा हुआ रहता है कि कहीं मेरा अमल जाया ना हो जाए, इसलिए वो अमल करने के बाद कबूलियत के लिए अल्लाह ताला से दुआ करता है कि अल्लाह ताला कबूल फरमा लेना, अल्लाह ताला मेरे इस अमल को जाय मत होने देना। तो अल्लाह ने फरमाया अल्लदीना यूतूना मा अतौ, जो देना होता है अल्लाह के रास्ते में देते हैं, खर्च करते हैं, लेकिन फिर भी उनका दिल डरा हुआ रहता है। हजरत आयशा ने इस आयत के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि अल्लाह के नबी ये कौन लोग हैं जिनका दिल अल्लाह से डरता है? अल्लदी यजनी, अल्लाह के नबी का ये जिना करने वाले लोग हैं, वह यसरिकु चोरी करने वाले लोग हैं, वह यशरबुल खमरा शराब पीने वाले लोग हैं, ये क्यों अल्लाह से डरते हैं? जब इन्होंने अल्लाह के रास्ते में नेकी की है, अल्लाह के रास्ते में सदका तो खैरात किया, तो ये क्यों डरते हैं? क्या इन्होंने जिना किया है, चोरी की है, शराब पी ली, इनको डर लगता है कि हमारे गुनाहों की वजह से हमारी नेकियां कबूल नहीं होंगी? अल्लाह ने फरमाया ला या बिन अबी बकर, नहीं ऐ अबू बकर की बेटी ऐसा मामला नहीं है। ला या बिन सिद्दीक, या अल्लाह ने फरमाया ऐ सिद्दीक की बेटी ऐसा नहीं है। लाकिन्नहु रजुल यसूमु व यतसद्दक, ये ऐसे लोग हैं जो नमाज भी पढ़ते हैं, रोजा भी रखते हैं, सदका भी करते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं। वह यखाफु अल्लाह युतकब्बल मिन्हु, लेकिन वो डरते हैं कि पता नहीं अमल अल्लाह के बारगाह में कबूल हो गया कि नहीं कबूल होगा। नमाज पढ़ के, रोजा रख के, सदका दे करके फिर भी डरे हुए रहते हैं कि पता नहीं अल्लाह की बारगाह में हमारा ये अमल कबूल होगा कि नहीं कबूल होगा। तो सिर्फ अमल करके बेफिक्र हो जाना काफी नहीं है, अमल करके अल्लाह ताला से उसकी कबूलियत के लिए ईमान वाले बंदों को दुआ भी करते रहनी चाहिए। इसलिए आप देखेंगे कि सहाबे किराम जो हैं उनको जन्नत की बशारतें मिलने के बावजूद भी वो मुतमईन नहीं बैठ गए, मुसलसल अमल करते रहे और डरते रहे कि पता नहीं हमारे आमाल जाया ना हो जाए। हजरत उमर जैसी शख्सियत जो अशरे मुबशरा में से हैं और हजरत अबू बकर के बाद सबसे अफजल तरीन लोगों में से उम्मत के, वो हजरत हुज़ैफा से पूछ रहे हैं कि दादा तुम्हारे पास मुनाफिकीन की लिस्ट है, देख करके मुझे भी बताओ कि कहीं मेरा नाम भी तो मुनाफिकीन में नहीं है। ये डर होता है, जन्नत की बशारत मिल गई फिर भी डर दिल से खत्म नहीं होता, अल्लाह ताला से कबूलियत के लिए मुसलसल दुआएं करते रहते हैं। तो हजरत इब्राहिम इस्लाम के लिए उस्वा है हमारे लिए कि उन्होंने काबतुल्लाह की तामीर की फिर भी अल्लाह ताला से दुआ करते रहे, रब्बना तकब्बल मिन्ना, अल्लाह ताला हमारे अमल को कबूल फरमा ले, इन्नका अंतस समीउल अलीम, बेशक तू ही है। इन्नका ये भी ताकीद के लिए आया है, इन्नका फिर उसके बाद अंता जो है अलग से लाया गया जमीर जाहिर करके, ये भी ताकीद के लिए है। अंत समी, बेशक तू ही है जो समी है। समी का एक मतलब होता है सुनने वाला, और समी का एक मतलब होता है दुआओं को कबूल करने वाला। तो तू ही दुआ सुन भी सकता है और तू ही दुआओं को कबूल भी करता है। तू अगर ना कबूल करे तो कोई कबूल करने वाला नहीं है। अल अलीम, और तू ही इल्म वाला है। तो क्योंकि यहाँ पे दुआ कर रहे हैं तो अल्लाह ताला का ऐसा नाम लेकर के आ रहे हैं जो उस दुआ के मुनासिब है। अल अलीम यानी तू हमको जानता है कि हमारे दिल में इखलास है कि नहीं है, तू सुनने वाला है, तू जानने वाला है, लिहाजा तू हमारी दुआओं को कबूल फरमा। वतुब अलैना इन्नका रब्बना वजअलना मुस्लिमैन लका व मिन ज़ुर्रियतिना उम्मतन मुस्लिमतन लक, अल्लाह ताला हमको, हम दोनों को मुसलमान बना अपने लिए, यानी अपना फरमा बरदार बना ले। व मिन ज़ुर्रियतिना, और हमारे आने वाली नस्लों को भी, उम्मतन मुस्लिमा, उनमें भी एक उम्मत मुसलमान बना।
लका तेरे लिए तेरे फर्मा बरदार बना, व अरी ना मनासिकना और हमको अपनी इबादत की जगह बता दे, व तुब अली ना और हमारे हमारी तौबा कबूल फरमा, इन्नका अंता तव्वाबुर रहीम, बेशक तू तव्वाब और रहीम है। ये भी बड़ी प्यारी दुआ हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की। तो इसको इंशाल्लाह ताला वक्त हमारा काफी ज्यादा हो गया, बस खत्म करते हैं। सुभान अल्लाह बिहम्दी, सुभान अल्लाह बिहम्दी, अशहदु अल्ला इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।